Good afternoon, all of you. We are starting the first class of the Kaya program, level 1, CAIA, Kaya level 1. We are starting this, the first class. This is an open class for everyone, so accordingly, anybody can join. However, the purpose of our joining should be to ensure that our time is productively utilized. Okay, you learn handsome stuff from here. So we have just struck 3 as per the time on my computer screen, and we are right on time, and therefore we will not waste our time. We will just move ahead into the discussions. Okay, so I would request all of you to have your notebook and pen, paper, whatever in front of you, because there will be some notes in between. Although in this platform where we teach online, too much of dictation doesn't make sense. However, we cannot do away with it. Matlab dictations beech mein hoga. Although there will be a combination of some pre-prepared notes together with the dictation. So I will request again all of you to have your calculators, to have your notebook, and your pen in front of you. If you have that, that's the correct attitude of studying. Okay, so I'll request all of you to have your notebook and pen and calculators in front of you. This is a normal class going on. We got to be very serious in it, correct? Okay, now, first of all, I'll take you to the, just one second. Now, before I start explaining you this chapter, you may please note down what I am writing on the board. Please note down what I am writing on the board. The CAIA program. If you're writing, it's very good. Level 1, level 2. Level 1 program is MCQ, multiple choice questions. 2 exams. Two hours each. 100 MCQ each exam. So level 1, 2 exams. 2 hours each, 100 MCQ each exam. Level 1. It introduces you to the whole area of alternate investments, the different types of alternate investments, what are the risk and return characteristics, how do you analyze them, how do you ensure that you earn a higher risk adjusted return. Okay, level 1 exam. I will not write about level 2 right now. Okay, we'll save our time. Now, in level 1 exam, in the level 1 exam, I'm writing the heading level 1 only, level 1 exam, we have part 1, please write down part 1, foundations. Part 1 is foundations of AI, foundations of alternate investment, okay, the foundations. Part 2 is real assets. One of the biggest component of AI is real assets. It in fact comprises 38% of the total AI corpus. Yani pura paisa jo alternate investment mein laga hua uska 30% sorry 38 bhul ke likh diya maine 30% is into alternate is into real assets. Real assets mein sab kuch aa gaya, real estate, infrastructure, theek hai, commodities, in sab mein 30% paisa laga hua hai. I will take your doubts in between. We haven't started anything, so that doubts should not arise. Part 3 is hedge fund. Now this is the biggest component of alternate investment, comprising 38% of the entire money that goes into alternate investment. 38%. Part 4 is your private equity and private credit. Private equity and private credit.
अपने पब्लिक इक्विटी का बात नहीं कर रहे हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट इन्वेस्टमेंट इन अनलिस्टेड कंपनीज, इन्वेस्टमेंट इन स्टार्टअप्स, ओके, अनलिस्टेड इक्विटी, अनलिस्टेड डेट. दिस इज 29% ऑफ द एंटायर कॉर्पस. आई एम नॉट सेइंग 29% ऑफ द सिलेबस, आई एम सेइंग जो पैसा अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट में है, ठीक है, सपोज $15 trillion है अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट लगाया हुआ, उसका 29% प्राइवेट इक्विटी में है. Part 5 is structured products. Structured products becomes difficult to explain right now. It just means it's a product of financial engineering. All that talk of, remember financial crisis, CDO, collateralized debt obligation, 2007-08 crisis kaise hua, the two movies that were made. The first movie was Margin Call, which shows how Lehman Brothers collapsed. Aur jo dusra movie tha, that was Big Shot, 2015. Theek hai, to subprime crisis mein kaise kaise products the, that is structured products. I think 3%. Does it make 100%? Kya ye 100% ho gaye as per my calculations? So this is the entire money that's invested in alternate investment, okay, various categories, alternate investments, part 1, part 2, part 3, part 4 and part 5. Aur uske alawa pura ka pure part mein there is ethics borrowed from the CFA program. Ethics yani ki agar aap ek alternate investment manager hain to apne clients ka paisa ethically manage karenge na. Not for your benefit, but for the benefit of your client. Okay? So ethics is a different portion which is taken from the CFA curriculum. So the CFA ethics is CAIA has borrowed. Okay? So this is your level 1 ka syllabus. Okay? Level 1 ka, this is the syllabus. Since I've just started, I think it's just 5-10 minutes. Let me see if we have certain chats right now. Okay? Just one second. Let me see the chat box. I'm going to the chat box. Teen chats mein ko dikh rahe. It's all greetings. Good afternoon. Preeti Jain bol rahi hai, can't hear you. I think aisa nahi hai. Aapko sunai de raha hoga. Is this being recorded? Yes, it is being recorded. Obviously, all classes are recorded. Saurav, Sumit, good afternoon. Sashi Kant, good afternoon. Preeti Jain, I hope you are able to hear me now. So chat box mein dekh raha hun. I did not attend yesterday's webinar. There is no issue, Adarsh. It doesn't matter. Can you view this later? The first three classes, Monday, Wednesday, Friday, are going to be available on YouTube. Yes, you can, but not all the classes of the curriculum. Can a CFA charter holder has an exemption for CIE level 1? Yes, a CFA charter holder has an exemption for CIE level 1. Rohit, good afternoon. Sachin, good afternoon. Yash Kabra, good afternoon. Sumit Saraf, can you repeat structured product once? Maine hardly kuch bola, Sumit. Maine keval yaad dilaya ki structured product kis area se hai, jo 2008-09 mein subprime crisis hua tha na. Aapko movie dekhna chahiye, jo 2011 mein aaya tha Margin Call, aur jo 2015 mein aaya tha Big Shot. Theek hai? Apne saath mein movie dekhenge and uske bare mein structured product maine kuch bataya nahi. Yes, Amruta, good afternoon. Sakshin, good afternoon. Shivam, good afternoon. Will it help in investment banking? Yes, it does significantly. But believe me, if you are making up your head that mere ko investment banking mein jana hai, that's not the correct objective of life. The correct objective is that mere ko bahut solid financial career banana hai. Maybe investment banking mein, maybe private equity mein, maybe investment management mein. So I do not like the bias towards investment banking. Wo sab US style jo apne ko portray kiya gaya na ki investment bankers log ka kya lifestyle hai, isse apne thode zyada enchanted ho jate hain. Theek hai na? Which course will you recommend for this? See, we will not go into, this is not a seminar on CAIA. So, main yahan pe seminar conduct nahi karne wala hun. I was just greeting you all. So, we have started with the program. I am not looking at the chat now. And I am going back to my screen. Just one second. Okay. So, this is the stuff which I have written up till now. Let me explain how we will conduct the classes. अभी एक रिदम चल रहा है ऑनलाइन क्लासेस का. ऑनलाइन क्लासेस का मतलब होता है एक कैमरा लगा लो और कुछ भी बोलो, ऑनलाइन क्लासेस हो गया. सब जन जूम क्लासेस करवा रहे हैं. जबकि ऑनलाइन क्लासेस का मतलब ये होता है कि ऑर्गेनाइज कैसे होगा क्लासेस.
क्लास का एनवायरमेंट क्या होगा, कैसे प्रोसीड करेंगे, बाद में कम्युनिकेशंस कैसे होगा। तो इन दैट केस हम लोग गूगल क्लासरूम का फीचर यूज करने वाले, गूगल क्लासरूम, यानी गूगल क्लासरूम में फर्स्ट क्लास का नोट्स, फर्स्ट क्लास का लिंक, इनक्रिप्टेड लिंक, ठीक है, उसके अलावा हैंडआउट्स जो मैं लिख रहा हूं बोर्ड पे उसका बैकअप, वो सारा का सारा, मैंने हर चीज फर्स्ट क्लास में जो हुआ वो गूगल क्लासरूम में रहेगा आपके पास। इनफैक्ट मैं हर क्लास का समरी डालता हूं, तो ऑडियो समरी ऑफ द क्लास विल आल्सो बी इन गूगल क्लासरूम। ओके, फॉर द पर्पस ऑफ रियल टाइम डाउट वी विल हैव आवर टेलीग्राम चैनल। ओके, फॉर द पर्पस ऑफ रियल टाइम डाउट टेलीग्राम चैनल होगा जिसमें डाउट सॉल्व होंगे। तो गूगल क्लासरूम, टेलीग्राम चैनल, ये दोनों कनेक्टिविटी के लिए अवेलेबल रहेगा, ठीक है ना। एंड एज आई टोल्ड यू, myself and Tanish sir, both of us are going to teach collectively the CAIA program. Okay, Tanish sir, do we have Tanish sir, aap hain kya? Ek second, just one second. Mere khayal se Tanish sir join kar liye honge, main bhul gaya unko co-host banana, bana deta hu abhi, ek second, just one second. Yes, sir, I'm there. You are there now? Yeah, haan, sir. Yeah, can you provide your background, please? Sure. Good afternoon, all. I am Tanish Mangal. I have completed my CA in November 2017. I am a CFA level 3 candidate. I have done my FMBA from Corporate Finance Institute, US. Currently, मैं अभी visual trading के course की class भी provide कर रहा हूँ, जो चल रहा है हमारा technical analysis का course. और साथ में मेरा जो एक्सपीरियंस है बैंकिंग साइड में वर्क किया हुआ है एज अ पोर्टफोलियो मैनेजर ऑफ वर्किंग कैपिटल फाइनेंस ऑफ IDFC फर्स्ट बैंक। तो 1.5 साल मैंने वहां पे काम किया, अच्छा खासा एक्सपोजर था, बट क्या है ना, जॉब में मोनोटोनस वर्क करते करते मजा नहीं आता। तो सर से फिर बात हुआ कि सर मेरे को जॉब में बिल्कुल मजा नहीं आ रहा, क्या कुछ है क्या अपॉर्चुनिटी सर कि आपके साथ ज्वाइन हो जाऊँ, क्योंकि मेरे को फाइनेंस में ही अपना करियर बनाना था। स्टॉक, डेरिवेटिव और ये ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट, हेज फंड, प्राइवेट इक्विटी, मतलब ये नाम सुना हुआ था, तो वर्क करना था मेरे को। तो मैं सर से बात हुआ तो सर के साथ ज्वाइन हुए, तो सब सही चल रहा है अभी तक और मजा आ रहा है काम करने में। मतलब 12-12, 13-13 घंटे काम करते पता नहीं चलता कि इतना काम हो जाता है। करेक्ट, ही इज वेरी वेरी डाउन टू अर्थ, ये फाइनेंशियल मॉडलिंग के एक्सपर्ट है, वैल्यूएशंस, मर्जर्स एंड एक्विजिशन, इन सब में इन्होंने बहुत ज्यादा काम किया है, उन्होंने बोला नहीं वो चीज। और अभी टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर इनका बहुत सॉलिड पकड़ है, रिस्क मैनेजमेंट डिसिप्लिन में बहुत बढ़िया जानते हैं, एंड आई रियली विश हिम बेस्ट। एंड जिस तरह के डाउट्स आ रहे हैं ना इसमें चैट्स में, लग रहा है ये सेमिनार चल रहा है, ये सेमिनार नहीं चल रहा भाई, ये फर्स्ट क्लास है CIA का। तो मैं कोई इस तरह का डाउट नहीं लेने वाला हूँ कि सर CIA करना चाहिए क्या, मैंने क्लास 12 दिया है, ये सब चीज कल हो गई। और कल का जो सेमिनार का वीडियो है वो यूट्यूब पे लोडेड भी हुआ था, आप वो देख सकते हैं, ठीक है ना। चलिए तो पढ़ाई चालू करते हैं अपने। सो आई हैड टोल्ड यू द अबाउट द प्रोग्राम, मैंने आपको प्रोग्राम के बारे में बताया, ठीक है। जस्ट वन सेकेंड, तो ये आपको लेवल 1 का सिलेबस दिख गया होगा सबजन को, लेवल 1 का सिलेबस, फाउंडेशन, रियल एसेट्स, हेज फंड, प्राइवेट इक्विटी एंड प्राइवेट क्रेडिट, एंड देन वी हैव स्ट्रक्चर्ड प्रोडक्ट्स। ये सब का केवल नाम डिस्कस किए हैं अभी, तो इसमें कुछ बात ही नहीं आता सब, व्हाट इज रियल एसेट्स वो सब करने वाले हैं। तो बेसिकली ये 5 सब्जेक्ट्स हो गए, और उसके अलावा एक छठा सब्जेक्ट है एथिक्स। तो माने ये पूरे करिकुलम में 6 सब्जेक्ट्स मान लीजिए, अगर आप कोई सीए स्टूडेंट है, अंडरस्टैंड दैट दीज आर द 6 सब्जेक्ट्स दैट वी हैव इन द प्रोग्राम। नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद फाउंडेशंस ऑफ अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट, अपने फाउंडेशन से स्टार्ट कर रहे हैं। मैंने बोला है कि आप प्लीज कॉपी करते जाना जो मैं बोर्ड पे लिख रहा हूं, फाउंडेशंस ऑफ अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट, फाउंडेशंस ऑफ अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट, ओके। और फाउंडेशंस ऑफ अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट में जाहिर है, अगर आपको रियल एसेट्स जो कि पार्ट 2 में है, हेज फंड जो कि पार्ट 3 में है, ये सारा चीज अगर आपको समझना है, उसके लिए आपको क्वांटिटेटिव मेथड्स आना चाहिए, यानी थोड़ा सा मैथ्स आना चाहिए, एकदम थोड़ा सा मैथ्स। आपको स्टेटिस्टिक्स आना चाहिए, आपको फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स आना चाहिए। तो क्वांटिटेटिव मेथड्स माने बेसिक मैथमेटिक्स, स्टेटिस्टिक्स,
इकोनॉमिक्स, ये तीनों आपको आना चाहिए, ठीक है? तो ये तीनों फाउंडेशंस में शामिल है। सर एआई है क्या, व्हाट इज ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट, सर मेरे को तो समझ में ही नहीं आता है। तो जाहिर है देयर इज अ चैप्टर ऑन इंट्रोडक्शन टू एआई, ठीक है, देयर इज अ चैप्टर ऑन एआई एनवायरनमेंट, कि एआई का एनवायरनमेंट कैसा है, लिखिएगा प्लीज, इसमें क्या क्या टॉपिक्स है, प्लीज राइट डाउन। चैप्टर वन, इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन टू एआई, टू द वर्ल्ड ऑफ एआई, कि पता तो चले यार क्या एआई एआई हो रहा है। चैप्टर टू, एआई का एनवायरनमेंट, एआई का एनवायरनमेंट, एआई का एनवायरनमेंट। चैप्टर थ्री, क्वांटिटेटिव मेथड्स। चैप्टर फोर, स्टैटिस्टिक्स। चैप्टर फाइव, फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स, बिकॉज इकोनॉमिक्स के बिना हाउ डू यू अंडरस्टैंड हाउ रियल एस्टेट विल परफॉर्म, हाउ विल डिफरेंट एसेट क्लास परफॉर्म, फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स। चैप्टर सिक्स विल बी ऑन मेजर्स, ओके, मेजर्स ऑफ रिस्क, मेजर्स ऑफ रिस्क। एंड चैप्टर सेवन will be on hypothesis testing, hypothesis testing, okay? तो ये पूरा का पूरा part one है, foundations of AI, okay? तो ये foundations of AI का part है। मैं जो भी written notes लिख रहा हूँ वो सारा Google Classroom में class number one के अंदर चला जाएगा, तो किसी ने मिस किया तो भी कोई चिंता की बात नहीं है, और मेरे हैंडराइटिंग में नहीं लेंगे, किसी अच्छे स्टूडेंट के हैंडराइटिंग में लेंगे, डोंट वरी, मेरा हैंडराइटिंग पैथेटिक है, ओके? लास्ट वाला पार्ट हाइपोथेसिस टेस्टिंग था। तो अपने स्टार्ट करें चैप्टर वन से, कम ऑन लेट स्टार्ट। चैप्टर वन, चैप्टर वन इज इंट्रोडक्शन टू एआई, इंट्रोडक्शन टू एआई। मैं पढ़ाते समय बहुत ज्यादा बांटता हूं चैप्टर को अलग अलग पार्ट्स में, जिससे कि बाद में रिवाइज करना बहुत आसान होता है, ठीक है? तो वो मैं आई ऑलवेज फोकस ऑन कैसे चैप्टर जो बिखरा हुआ है वो एक में सम्मिलित हो जाए। तो इंट्रोडक्शन टू एआई के अंदर व्हाट आर वी डिस्कसिंग, लेट मी डिस्कस। सर व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट, ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट का डेफिनेशन क्या है, ठीक है? तो एक एक्सक्लूसिव डेफिनेशन है और एक इंक्लूजन से डेफिनेशन है, एक एक्सक्लूजन से और एक इंक्लूजन से। बहुत डिस्प्यूट है कि रिगार्डिंग डेफिनेशन क्या है, बिकॉज एआई इज अ न्यू एरिया और एन ओल्ड एरिया, न्यू, इट्स इवॉल्विंग, इट्स डायनेमिक। इसमें बहुत जिनको समझ में ही नहीं आता है ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट को कैसे एनालाइज करें, तो ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट का एरिया अपने आप में इवॉल्व कर रहा है, तो अकॉर्डिंगली उसका डेफिनेशन भी इवॉल्व कर रहा है। तो ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट को कैसे देखिए, हाउ इज इट इवॉल्विंग एंड ऑल दैट, वो अपने को देखना है। सेकेंड पार्ट रियल एस्टेट के ऊपर थोड़ा डिस्कशन, रियल एसेट्स के ऊपर। थर्ड पार्ट हेज फंड के ऊपर थोड़ा डिस्कशन। फोर्थ पार्ट प्राइवेट इक्विटी के ऊपर थोड़ा डिस्कशन। फिफ्थ पार्ट क्या था, स्ट्रक्चर्ड प्रोडक्ट के ऊपर डिस्कशन इसी चैप्टर में, बिकॉज सारा चीज इंट्रोड्यूस होगा ना, और इंट्रोड्यूस होने के बाद कंपैरिजन बिटवीन टीआई एंड एआई, ट्रेडिशनल इन्वेस्टमेंट ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट दोनों के बीच में कंपैरिजन, ठीक है? तो और लास्ट पे जाके गोल्स ऑफ एआई, एआई में क्यों इन्वेस्ट करें, व्हाट इज द गोल ऑफ इन्वेस्टिंग इन एआई। तो ये बहुत फास्ट हो जाएगा, इसलिए आप लोग लिख लीजिए प्लीज, इसमें क्या क्या सेक्शन है। सेक्शन वन इज एआई डेफिनेशन, AI का डेफिनेशन, होप यू आर राइटिंग। सेक्शन टू रियल एसेट्स, सर ये तो पार्ट टू में भी था, सेक्शन टू में भी है, यस पार्ट टू में तो पूरा चैप्टर है यार, सेक्शन टू में तो केवल इंट्रोडक्शन है। सेक्शन थ्री हेज फंड, सेक्शन फोर प्राइवेट इक्विटी, सेक्शन फाइव स्ट्रक्चर्ड प्रोडक्ट। तो कम से कम जो लोग ठीक से ध्यान दे रहे हैं वो लोग को नाम सारा याद होना चालू हो गया होगा, नाम याद, कॉन्सेप्ट कुछ भी नहीं, नाम कम से कम याद होना चालू हो गया होगा, स्ट्रक्चर्ड प्रोडक्ट। सेक्शन सिक्स
is comparison between TI and AI. TI मतलब traditional investment, जो public equity है ना, जो Reliance और Infosys का shares है, traditional investment और alternate investment, जो Uber है, Ola है, Zomato है, उनमें क्या differences है? Comparison between traditional investment and alternate investment. TI means traditional, AI means alternate. Traditional, alternate. Number 7, goals of AI. तो ये 7 sections है first chapter में. ये 7 sections है first chapter में. And believe me, अभी तक अपने कुछ पढ़ना चालू नहीं किए. मैं तो केवल पूरा का पूरा सिलेबस को बांटा. सिलेबस को बांटने के बाद फर्स्ट चैप्टर में आके उस चैप्टर को बांटा हूं. ठीक है, तो इम्पेशेंट होने से चलेगा नहीं. यू हैव टू कीप ऑन नोटिंग डाउन एंड यू हैव टू वेट फॉर एवरीथिंग टू एक्सप्लोड. सो होप यू हैव रिटन एवरीथिंग. मैंने जैसे बोला, ये क्लास का नोट्स भी गूगल क्लासरूम में शेयर हो जाएगा किसी अच्छे स्टूडेंट के हैंडराइटिंग के साथ. ओके, मेरे हैंडराइटिंग के साथ नहीं. फिर भी मैं देख रहा हूं एक बार चैट बॉक्स में आके या कोई हैंड रेस करता है क्या. बट प्लीज जो हैंड रेस करे, अगर वो ये पूछना चाहता है सर काया प्रोग्राम करना चाहिए क्या, मैं उसका जवाब नहीं दूंगा. आई विल वंस अगेन म्यूट दैट पर्सन. दिस इज नॉट अ सेमिनार ऑन काया, दिस इज क्लास 1 गोइंग ऑन. ओके, तो लेट मी जस्ट स्टॉप द स्क्रीन शेयर एंड लुक एट द हैंड रेजिंग इफ एनी. बिलीव मी, यू हैव टू रेज योर हैंड ओनली इफ यू हैव अ पर्टिनेंट क्वेश्चन. Okay, not a seminar based question, pertinent question. So let me just check. Yes, Ankit kuch puchna cha rahe hai. Ankit, boliye, hope aapka relevant question ho. अंकित भंडारी, मैंने आपको अनम्यूट कर दिया है. हाय अंकित, सो आपकी वॉइस नहीं आ पा रही है, मेरे को म्यूट करना पड़ रहा है फिर से. ओके, मैंने म्यूट कर दिया फिर से. आप हैंड नीचे कर सकते हो. ठीक है, और कोई स्टूडेंट का भी नहीं है, बिकॉज तो कुछ पढ़ाया ही नहीं किया, ऑब्वियसली डाउट कहां से होगा. ठीक है, और सेमिनार टाइप डाउट अभी लूंगा नहीं. चलिए, तो वापस से अपने आते हैं एंड थोड़ा सा सीरियस डिस्कशन करते हैं. ओके, लिसन प्लीज. डिस्कस कर रहे हैं सेक्शन 1, डेफिनेशन ऑफ AI. होप यू आर राइटिंग डेफिनेशन ऑफ AI. तो डेफिनेशन ऑफ AI में सबसे पहला एरो varies. Manisa ko ek definition nahi hai, varies. Because AI is evolving. AI is evolving. Ye evolve kar raha hai. And dynamic. Who would have said that crude oil ka dam negative ho jayega? It's a very dynamic thing. New literature has to be written. Theek hai? Evolving and dynamic. आज से 10 साल, 20 साल, 30 साल, 40 साल पहले सब बोलते थे रियल एस्टेट में पैसा लगा दो और कोई चिंता की बात ही नहीं है. और अब देखो रियल एस्टेट का क्या हाल हो गया, क्या होगा. ठीक है, अगर वर्क फ्रॉम होम चालू हो रहा है तो इट्स अ वेरी वेरी डायनेमिक फील्ड, लेस ट्रांसपेरेंट. ठीक है, तो एंड वेरी डिफिकल्ट एंड कॉम्प्लेक्स टू मास्टर अपॉन इट. पब्लिक इक्विटी मार्केट तो सबको दिख रहा है, रिलायंस फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइल कर रहा है सभी के पास, कोई भी एनालाइज कर सकता है. बट एक छोटा सा प्रॉपर्टी या बड़ा प्रॉपर्टी, इंफ्रास्ट्रक्चर, एयरपोर्ट्स, सी पोर्ट्स, ये सब में इन्वेस्ट करना चाहिए क्या? अपने बड़ी बातें कर रहे हैं, अपने छुटंकी वाली बात नहीं कर रहे हैं कि चल 200 रुपया का एक बाई कर लेते हैं शेयर, वो बात नहीं कर रहे. वी आर टॉकिंग अबाउट मिलियंस एंड बिलियंस ओवर हियर. तो डेफिनेशन ऑफ AI वेरीज बिकॉज AI इज इवॉल्विंग एंड डायनेमिक. नाउ AI का एक्सक्लूजन के वाइज डेफिनेशन, एक्सक्लूजन वाइज सुनना प्लीज. एक्सक्लूजन वाइज डेफिनेशन क्या है? कैन एनीबडी डिफाइन इन्वेस्टमेंट? आई एम कमिंग टू यू. किसी को अगर इन्वेस्टमेंट डिफाइन करना है, डिफाइन करने का मतलब इंग्लिश लैंग्वेज नहीं होता है, आप हिंदी में भी सब जा सकते हो. इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है? व्हाट इज इन्वेस्टमेंट?
इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है? यू कैन रेज योर हैंड इफ समबडी वांट्स टू स्पीक आउट. हाउ वुड यू डिफाइन इन्वेस्टमेंट? एंड बिलीव मी, इन्वेस्टमेंट मतलब मेरे को टेक्स्ट बुक डेफिनेशन नहीं चाहिए. आपका जो फील है इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या बोलोगे? व्हाट इज इन्वेस्टमेंट? एनी हैंड्स प्लीज. अमृता अडवाणी, अमृता ने बोला कि वो बोलना चाह रही है. यस अमृता. यस सर. आई पर्टिकुलरली इन्वेस्टमेंट मीन्स एनीथिंग इन विच वी आर इन्वेस्टिंग आवर रिसोर्सेज लाइक टाइम, मनी, एनर्जी और एनीथिंग लाइक प्रॉपर्टी, कैपिटल वाइज और एनीथिंग. नहीं, पहला पार्ट जो आपने बोला इन्वेस्टमेंट मीन्स एनीथिंग इन विच वी आर इन्वेस्टिंग आवर टाइम, मनी एंड रिसोर्सेज. आर यू अ कॉलेज स्टूडेंट? नो, आई एम सीए फाइनल स्टूडेंट. ठीक है, सो आप एक तरह से अपने पढ़ाई में भी तो इन्वेस्ट कर रहे हो. पढ़ाई में तो इन्वेस्ट कर रहे हो ना आप. अगर एक पेड़ उगा रहे हो, यू आर मेकिंग अ ट्री ग्रो, वो भी तो इन्वेस्टमेंट है. तो जाहिर है इन्वेस्टमेंट का मतलब वो नहीं है जो अपने नॉर्मल पार्लेंस से बोलेंगे. किसी और को बोलना है? व्हाट इज इन्वेस्टमेंट? कुमार अंकित बोलना चाह रहे हैं. यस कुमार अंकित. Am I audible, sir? Yeah, you are audible. Please speak loudly. Deferring your current expenditure. Deferring your current expenditure. So I think I got the answer to the point. It's a deferment of consumption. Okay, investment ka matlab ho gaya deferment of consumption, an outflow of cash today in anticipation of a few stream of future cash inflows. आज पैसा जा रहा है, अपने कंज्यूम नहीं कर रहे. इट्स आवर मनी, वी कुड हैव कंज्यूम टुडे, बट वी आर डेफरिंग इट जिससे फ्यूचर में और ज्यादा कमा पाएं. दैट इज इन्वेस्टमेंट फॉर द पर्पस ऑफ द करिकुलम. ओके, ऑब्वियसली इन्वेस्टमेंट इन ओन एजुकेशन इज ऑल्सो इन्वेस्टमेंट, देयर इज नो डाउट, एंड दैट्स द बेस्ट इन्वेस्टमेंट. बट फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से डेफरमेंट ऑफ कंजम्पशन. ठीक है, तो और ये ऑथर ने लिखा है, अपने को ऑथर के अनुसार पढ़ना है. ठीक है ना? ओके, सो मेरे को एक जवाब मिला. मैं एक बार वापस से इधर आ रहा हूँ. बहुत जन और भी हाथ रेज कर रखे, बाद में उनको मौका मिलेगा, डू नॉट वरी. सो इन्वेस्टमेंट का मतलब हुआ डेफरमेंट ऑफ कंजम्पशन. तो ये लोग बोल रहे हैं, एक मिनट, ये अपने कॉपी करते हैं. इन्वेस्टमेंट मीन्स डेफरमेंट ऑफ कंजम्पशन, कंजम्पशन का सैक्रिफाइस. Okay, you can consume today. No. I will save money. I will invest it somewhere so that I get a higher amount for future uncertainties, for future needs to fight inflation. Deferment of consumption. Likha maine. Deferment. Okay, defer karna consumption ko, investment. So there is something called TI. TI ka full form aapko pata hai na? Traditional investment. Traditional investment is long position. Long position in dash pehla publicly traded equity. आपको सब लिखना है publicly traded equity. Second bullet, long position in fixed income securities. और third bullet, cash. This is traditional investment. Traditional investment is long position in publicly traded equity, fixed income securities and cash. तो यहाँ पे एक word आ गया, long position. Circle कर दे long. क्या पता किसी को पता नहीं हो. ठीक है, तानिश सर आपसे request है, आप एक बार trading view में जाके कोई चार्ट खोल के long और short दिखा के उसका मतलब बताइए. ठीक है, मैं आपको co-host बना रहा हूँ. तानिश सर आप ट्रेडिंग व्यू में जाके चार्ट खोल के लॉन्ग और शॉर्ट का मतलब बताते हुए दिखाइएगा कैसे लॉन्ग शॉर्ट जाते हैं. जस्ट वन सेकेंड, सॉरी. सो आई एम जस्ट मेकिंग तानिश सर अ को होस्ट. Yes, sir. Just one second, मैं आपको co-host बना रहा हूँ. Yes.
आप को होस्ट बन गए हो, आप ट्रेडिंग व्यू में जाके आराम से बोलते जाना लॉन्ग पोजीशन क्या होता है और दिखाओ। हाँ, आज ही पोजीशन ली थी लॉन्ग पोजीशन, उसी का मैं बता देता हूँ। ठीक है, ये बेसिकली टीसीएस का चार्ट है। लॉन्ग पोजीशन दो टाइप की पोजीशन होती है, लॉन्ग पोजीशन शॉर्ट पोजीशन। लॉन्ग पोजीशन मतलब मेरे को लग रहा है कि जो स्टॉक है वो ऊपर जाएगा, मतलब मैं कमती प्राइस पे खरीद रहा हूँ और मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि प्राइस ऊपर जाएगा, मैं बेच दूंगा। तो फॉर एग्जाम्पल सपोज मेरे को लग रहा था यहाँ पे, यहां से प्राइस ऊपर मूव करेगा, ओके मेरे को यहाँ पे लग रहा था, तो मैंने यहाँ पे एक पोजिशन ले ली, लॉन्ग पोजिशन ले ली जहां पे मैंने स्टॉक को बाय कर लिया। ये आज के एग्जांपल है, टीसीएस का स्टॉक है, आज का चार्ट खुला, अभी का चल रहा है, अभी भी 3:30 बज गया, शायद मार्केट खत्म हो गया अब। तो यहाँ पे मैंने समथिंग, ये जो प्राइस दिख रहा है आपको राइट साइड में, ये राइट साइड में 1912, ये 1912 जो था वो करंट मार्केट प्राइस था जब मैंने लॉन्ग पोजिशन पे एंटर किया था स्टॉक को, ओके। ये जो मेरा था ये टारगेट प्राइस था, ये टारगेट प्राइस था समथिंग 1937, मतलब 1912 पे एंटर किया और 1937 पे मैंने अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर दिया। तो ये हुआ लॉन्ग पोजीशन, मतलब मैं कमती प्राइस पे खरीद रहा हूँ और ज्यादा पे बेच रहा हूँ, ये हुआ लॉन्ग का मतलब, मैंने स्टॉक को होल्ड कर रहा हूँ। अब लॉन्ग दो तरीके से हो सकता है, या तो इंट्राडे या तो स्विंग, मतलब या तो मैं आज के लिए सिर्फ होल्ड कर रहा हूँ और आज ही बेच दिया 3:30 बजे, या मैं लंबे टाइम के लिए होल्ड कर रहा हूँ, सपोज 10 दिन 15 दिन, 1 साल 2 साल। तो ये हुआ डिफरेंस कि लॉन्ग पोजीशन में क्या क्या डिफरेंस है, तो इंट्राडे और क्या स्विंग पोजीशन। ऐसे ही शॉर्ट में आते हैं, शॉर्ट में क्या है उल्टा। तो शॉर्ट का एग्जांपल देखता हूं मैं अब, फॉर एग्जांपल यहां पे मैंने शॉर्ट पोजीशन ली, ओके यहां पे मैंने शॉर्ट पोजीशन ली, इसका मतलब ये हुआ सेल हाई और बाय लो, मतलब ज्यादा मैं बेच रहा हूं और कमती में खरीद रहा हूं मैं। इक्विटी एनोटेशन में ऑफ कर देता हूं, ओके। तो फॉर एग्जाम्पल यहां पे शॉर्ट पोजीशन ली मैंने, इसका मतलब ये हुआ कि नीचे जाने से अगर स्टॉक प्राइस नीचे गया तो मेरे को फायदा देगा, ये ग्रीन जोन देखना है आप, ये फायदा देगा, और ऊपर गया स्टॉक प्राइस तो मतलब मेरे को लॉस है। शॉर्ट पोजीशन मतलब मैं ज्यादा पे बेच रहा हूं और कम के कम खरीद, जब वो जैसे जैसे टाइम बीता जाएगा मैं स्टॉक को, अगर उसकी प्राइस गिरती गई तो मेरे को फायदा होता जाएगा, अगर टाइम बीता स्टॉक की प्राइस बढ़ती गई तो मेरे को नुकसान होता जाएगा। क्यों? क्योंकि मेरे को शॉर्ट पोजीशन में अल्टीमेटली मेरे को सौदा काटना है अपना, ठीक है। तो मैंने आज सेल कर दिया, सपोज फॉर एग्जांपल इसकी प्राइस कितने में सेल करी, 1913 पे, तो अगर स्टॉक प्राइस यहां नीचे मूव कर गया सपोज 1888 पे तो मेरे को फायदा देगा, अगर ऊपर चला गया सपोज 1938 पे तो ये मतलब मेरे को लॉस देगा। तो यही है पोजीशन का मतलब, लॉन्ग पोजीशन मतलब खरीदना जिसपे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि प्राइस ऊपर जाएगा और ऊपर में बेच दूंगा। शॉर्ट पोजीशन क्या है, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि स्टॉक प्राइस नीचे जाएगा और मैं अभी सेल कर रहा हूँ और नीचे खरीद के मैं वापस दे दूंगा अपने ब्रोकर को। ये हुआ लॉन्ग और शॉर्ट का कंसेप्ट। ठीक है तानिश सर, एक मिनट। तो लॉन्ग का मतलब बाय, शॉर्ट का मतलब सेल। ऑब्वियसली ये चार्ट से इसलिए दिखा रहे थे जिससे थोड़ा प्रैक्टिकल इंटरेस्ट आए। अगर लॉन्ग और शॉर्ट का मतलब के बारे में किसी को डाउट है, कुछ पूछना है तो प्लीज पूछे। तानिश सर आप अपने आप उधर चल जाइए, स्टॉप शेयर। हाँ मैं स्टॉक शेयर में जाके आप एक बार डाउट ले लीजिए, किसी को लॉन्ग शॉर्ट के बारे में पूछना है तो। लॉन्ग शॉर्ट के बारे में आप हैंड रेज कर सकते हैं अगर पूछना है तो। तनिश वो आपका नाम हटाना पड़ेगा सर्च में, वरना दिखेगा नहीं सर्च बार में पार्टिसिपेंट्स में। हाँ मेरे को दिख रहा है, मतलब ये कुमार अंकित जी का हैंड रेज है। ठीक है आप पूछ लीजिए उनसे, क्या पता पहले का हैंड रेज हो। लॉन्ग और शॉर्ट के बारे में अगर पूछना है ये तुषार जी को मैंने अनम्यूट करा। तुषार जी हेलो, am I audible? हाँ, yes. Actually, I just wanted to know that long or short positions, हम लोग एक particular मतलब जैसे कि एक single day के लिए ले रहे थे या फिर जैसे like हम लोग long term के लिए ले सकते हैं। देखिए दो तरह के मार्केट होते हैं अपने, एक होता है कैश मार्केट, एक होता है अपना फ्यूचर एंड ऑप्शंस। ओके ओके, कैश मार्केट में हमारे ऊपर रिस्ट्रिक्शन है कि अगर हम शॉर्ट पोजिशन लेते हैं ना तो हमें आज ही आज सपोज 9:15 बजे मार्केट स्टार्ट होता है, तो 9:15 बजे अगर आप 9:15, 9:30 बजे जितने बजे भी आपने शॉर्ट पोजीशन ली तो आपको 3:15 या 3:20 पे आपको स्क्वायर ऑफ करना पड़ता है पोजीशन। ये ब्रोकर्स का मतलब रूल है कि कैश मार्केट में ओके। बट अगर आपको फ्यूचर्स में जाना है, फॉर एग्जांपल आपको फ्यूचर्स में जाना है तो उसमें क्या है, आप एक्सपायरी डेट तक आप उसको
आप उसको होल्ड कर सकते हैं एक्सपायरी डेट तक. ओके हाँ, तो ये है शॉर्ट का कंसेप्ट. लॉन्ग में तो सर आप कितना भी जा सकते हैं, चाहे आप कैश मार्केट में जाएं चाहे फ्यूचर मार्केट में जाएं, तो लॉन्ग में ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है. मैं एक बार नंबर से बता रहा हूँ. एक पर्टिकुलर स्टूडेंट है जैसीन कौर, उनको शॉर्ट का मतलब समझ में नहीं आया और बोर्ड का फैसिलिटी ताने सर आपके पास है नहीं, ठीक है? हाँ, एक बार वो उससे दिखा रहा हूँ, जस्ट वन सेकेंड. श्योर सर, श्योर. हाँ तो किसी को बाई चांस लॉन्ग शॉर्ट का मतलब नहीं समझ में आया, तो अगर अभी शेयर का दाम चल रहा है 1900 एंड सपोज यू आर बुलिश अबाउट द शेयर, बुलिश मतलब आपको लगता है दाम बढ़ेगा, लगता है, तो अकॉर्डिंगली आपने क्या किया, बाय, यू बॉट द शेयर, और बाद में जाके दाम बढ़ के से 1990 हो गया, तो 1990 पे क्या कर दिए, सेल. तो बाय किया 1900 पे, सेल किया 1990 पे, तो अकॉर्डिंगली आपको प्रॉफिट क्या हुआ, 90. प्रॉफिट इज 90 रुपीस, ठीक है ना? ठीक उल्टा, सपोज प्राइस 1900 है, 1900, बट आपको उसका लग रहा है कि दाम गिरेगा. नाउ लग रहा क्यों है ना, दाम बढ़ेगा या गिरेगा, ये बहुत बड़ी बात है. क्यों लग रहा है? इट कुड बी बिकॉज आपको लगता है सर आईटी इंडस्ट्री विल नॉट डू वेल, सो आई थिंक टाटा ग्रुप इज गोइंग थ्रू सम प्रॉब्लम, इट विल नॉट डू वेल, और चार्ट्स को देख के आपको लगा देयर इज अ रिदम ऑफ फॉलिंग, ठीक है, कुछ स्टैटिस्टिकल मॉडल लगाया, वो सब सीखेंगे ना आपने. तो क्यों लग रहा है बेरिश है, वो डोंट नो. बेरिश का मतलब आपको लगता है दाम गिरेगा, तो अगर दाम गिरेगा तो यू वुड लाइक टू व्हाट, सेल. तो आपने सेल कर दिया, सेल कर दिया, और सेल करने के बाद सपोज दाम गिर गया टू 1810, तो 1810 में आपने क्या कर लिया, बाय. यानी पहले सेल कर दिए, बाद में बाय कर लिए, तो वंस अगेन यू गेन 90 रुपीज ना. द होल पॉइंट इज वी शुड बाय लो एंड सेल हाई, बट वी कैन चेंज द स्टेप, सेल हाई एंड बाय लो, ठीक है, बाय लो सेल हाई, उल्टा सेल हाई बाय लो. तो जैसे इनके आपको मोर लेस समझ में आया कि नहीं आया, एक बार मैं चेक कर रहा हूं वहां जाके. आर यू क्लियर अबाउट लॉन्ग एंड शॉर्ट पोजिशन, जस्ट वन सेकेंड. जैसीन, कैन यू एक्सप्लेन शॉर्ट वंस, आपने लिखा था या उन्होंने बोला उनको समझ में आ गया, तो आपने क्या बोले कि जो तनिश आप म्यूट कर लो अपने आपको, तो आपने ये बोले कि जो ट्रेडिशनल इन्वेस्टमेंट है उसका डेफिनेशन क्या है, लॉन्ग पोजिशन इन थ्री थिंग्स. नंबर वन, इन पब्लिकली ट्रेडेड इक्विटी. पब्लिकली ट्रेडेड इक्विटी समझते हैं आप, जो शेयर मार्केट में चल रहा है, जो NSE BSE में शेयर्स ट्रेडेड हैं, वो पब्लिकली ट्रेडेड इक्विटी है. नंबर टू, फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटीज माने बॉन्ड्स जो पब्लिकली ट्रेडेड है. नंबर थ्री, कैश. कैश का मतलब जाहिर है कैश नहीं, कैश का मतलब कैश इक्विवेलेंट, एकदम शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज लाइक 91-day ट्रेजरी बिल, कमर्शियल पेपर, एकदम शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज होते हैं, शॉर्ट टर्म, बहुत लिक्विड होते हैं ना वो, एज इफ आपके हाथ में कैश, उसको कैश बोलते हैं. तो ये ट्रेडिशनल इन्वेस्टमेंट्स होता है, दिस इज ट्रेडिशनल इन्वेस्टमेंट्स, ठीक है. ये मैंने लिखा था, एक सेकेंड में जा रहा हूं यहाँ पे. या so traditional investment refers to long position in publicly traded equity, fixed income securities and cash. FI means fixed income, माने bond, ठीक है. और alternate investment क्या हो गया? Alternate investment means investment other than traditional investment. All investments other than traditional investment, जो भी traditional investment नहीं है वो क्या है? Alternate. ये एक definition है. क्या चल रहा था अपना? Definition. ठीक है? तो definition में इस definition को exclusion बोलते हैं. Because you are trying to define something not directly, but by saying that traditional ये होता है, ये सब छोड़ के बाकी सब alternate होता है. इस पे काफी dispute है कि भाई ये definition correct है कि नहीं correct है, because ऐसे तो सारा चीज ही alternate investments हो गया. ठीक है, तो इस पर डिस्प्यूट है एंड द ऑथर हैज नॉट गिवन इंपॉर्टेंस टू दिस. सर देन व्हाई आर यू टीचिंग दिस? ऑथर ने क्या चीज को इंपॉर्टेंस दिया है, दैट इज नॉट द पॉइंट. हर एक चीज से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएगा, हर एक चीज से मल्टीपल चॉइस विल कम. अंडरस्टूड? ओके, हर एक चीज से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएगा, इट कैन कम फ्रॉम एनीवेयर. आई थिंक किसी का डाउट है, जस्ट वन सेकेंड लेट मी सी. किसी का डाउट है? स
सर व्हाई आर वी नॉट गुड टेकिंग शॉर्ट इन टीआई, इट इज नॉट दैट वे. अंकित ने पूछा है सर हम लोग ट्रेडिशनल इन्वेस्टमेंट में शॉर्ट क्यों नहीं जाएंगे, वही तो बोल रहा हूँ ट्रेडिशनल में भी शॉर्ट जाते हैं. पर डेफिनेशन क्या था, अगर आप ट्रेडिशनल में शॉर्ट जा रहे हैं तो वो अल्टरनेट हो गया, जबकि ऐसा लोग मानते नहीं है. तो डेफिनेशन वेरीज, मैं तो बोला ही उसके ऊपर डिस्प्यूट है. तो एक्सक्लूसिव डेफिनेशन ऑफ अल्टरनेट क्या है, ट्रेडिशनल को छोड़ के बाकी सब चीज अल्टरनेट है. सर क्या ये सही डेफिनेशन है? नो इट इज डिस्प्यूटेड. ठीक है, तो वी आर ट्राइंग टू डिस्कस द ऑथर्स पॉइंट ऑफ व्यू. ठीक है, विल डिस्कस इट मोर. चलिए जो मैकेनिकल चीजें है ना, मैं उसका जवाब नहीं दे रहा हूँ. सर विल दिस सेशन बी लोडेड ऑन YouTube एंड ऑल दैट, हाउ मेनी टाइम्स कैन वी कीप ऑन डूइंग दिस, एंड इफ आई डू दिस द फ्लो ऑफ द क्लास गोज अवे. ठीक है ना, सो वी हैव टू मेंटेन द स्पिरिट ऑफ द क्लास. नाउ मूविंग फर्दर अहेड, इफ यू मूव फर्दर अहेड देन लेट्स गो इनटू द इंक्लूसिव डेफिनेशन. ओके, लेट्स गो इनटू द इंक्लूसिव डेफिनेशन. ओके, लिसन केयरफुली प्लीज. There is something called qualifying institutional investment. Qualifying institutional investment. You can write the word qualifying institutional investment. ठीक है, qualifying word तो आपने बहुत जगह सुनते हैं ना, कि क्या कोई इंडियन रेसर ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई हुआ क्या? ओके, क्या कोई इंडियन रेसर ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई हुआ क्या? तो क्वालिफाइंग इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट, ये वर्ड है. सो दे आर सेइंग दैट दिस कोर्स ऑफ CAIA विल ओनली डील विद क्वालिफाइंग इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट. आई एम एक्सप्लेनिंग व्हाट इज इट. इसके लिए इन्वेस्टमेंट वर्ड का मतलब ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है. ये वाले वर्ड का मतलब पता है, डिफर्मेंट ऑफ कंजम्पशन. ठीक है, इंस्टीट्यूशनल, इंस्टीट्यूशनल का मतलब क्या है? इंस्टीट्यूशनल का मतलब है, यू कैन राइट पेंशन फंड, फाउंडेशन एंड एंडाउमेंट, banks, insurance companies. ठीक है ना, pension funds, foundation and endowments, banks or insurance companies. ये सब prominent institutional investors है. आपको समझ में आ रहा होगा कि pension fund क्या करता है. pension fund एक fund बनाता है जिससे कि जो इंप्लॉइज है उनको रिटायरमेंट बेनिफिट मिल सके. ओके, रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए पेंशन फंड, इंडिया में भी है PPF एंड ऑल दैट. फाउंडेशंस, यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट द गेट्स फाउंडेशन, बिल गेट्स का जो फाउंडेशन है, आई थिंक अंबानी का भी है. जब मैं IPL का मैचेस देखते थे तो वहां पे चिल्ड्रन को एजुकेट करने के लिए फाउंडेशन इज फॉर अ कॉज, कैंसर फाउंडेशन, बिल गेट्स फाउंडेशन. ठीक है ना, एंडाउमेंट, एंडाउमेंट जो कॉलेजेस वगैरह में होता है फॉर द एक्सपेंसिस ऑफ द कॉलेज एंड फॉर द ग्रोथ ऑफ द कॉलेज, एंडाउमेंट. बैंक्स तो ऑब्वियस है, इंश्योरेंस कंपनीज ऑब्वियस है. ये लोग हेविली इन्वेस्ट करते हैं ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट्स में, बहुत ज्यादा इन्वेस्ट करते हैं ये पैसा, खासकर द फर्स्ट टू. दे प्रोमिनेंटली इन्वेस्ट इन ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट, पेंशन फंड, फाउंडेशंस एंड एंडाउमेंट्स. ठीक है, तो सर इतना सा डिस्कशन पेंशन फंड और फाउंडेशंस एंड एंडाउमेंट का डिस्कशन चैप्टर टू में है. आपका अभी पर्पस क्या होना चाहिए, जो चीज नेक्स्ट चैप्टर में है उसका कम से कम आइडिया मिल जाए. पेंशन फंड क्या हुआ यार, एक फंड है जो कि इन्वेस्ट किया जाता है मार्केट्स में जिससे कि रिटर्न्स आए और अपने एम्प्लॉइज का रिटायरमेंट बेनिफिट मीट कर पाए. एम्प्लॉइज को जो आफ्टर दे वर्क, ओके, रिटायरमेंट हो गए उसके बाद उनको मिलता है ना पेंशन, तो कहां से मिलेगा? फ्रॉम दिस फंड. फाउंडेशन, बिल गेट्स फाउंडेशन, कैंसर फाउंडेशन. एंडाउमेंट, कोई कॉलेज का एंडाउमेंट होता है कॉलेज के ग्रोथ के लिए, कॉलेज के खर्चे मीट करने के लिए. ठीक है ना, तो ये दोनों शुरू के जो है ना, पेंशन फंड, फाउंडेशन, एंडाउमेंट, ये लोग बहुत ज्यादा हैवी इन्वेस्टमेंट करते हैं ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट्स में. AI अलॉट मैंने लिखा है बगल में, AI अलॉट. बैंक्स और इंश्योरेंस कंपनीज भी लगाते हैं बट इतना ज्यादा नहीं. ओके, दे मोर रिस्ट्रिक्ट देमसेल्व्स टू ट्रेडिशनल, बट ये जो पेंशन और एंडाउमेंट्स है ये AI में बहुत ज्यादा लगाते हैं. क्यों? रीजन ये है
कि जैसे जैसे अपने ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट पढ़ेंगे ना, अपने को पता चलेगा ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट जनरली इलिक्विड है. इलिक्विड का मतलब समझे? इलिक्विड का मतलब कौन समझाएगा? लेट मी कम टू दिस सेक्शन. इलिक्विड का मतलब कौन समझाएगा? यस, इलिक्विड का मतलब जो समझाएगा वो हैंड रेज कर सकता है. ऋषभ समझाना चाह रहे हैं. ऋषभ, इलिक्विड का मतलब? यस ऋषभ. हाय, गुड आफ्टरनून सर. या सर, इलिक्विड बेसिकली मींस व्हिच आर नॉट रेडिली रिडीमेबल इन द मार्केट. लाइक कैश कैन बी इजीली रिडीम, वी कैन डिराइव. हिंदी में सर, इलिक्विड मतलब जो हम एकदम से हाथों हाथों उसको कैश में कन्वर्ट ना कर सके, उसको पैसा निकाल नहीं सकते, अटक जाता है पैसा. ठीक है, तो और जल्दबाजी में निकालने के चक्कर में मैसिव लॉस हो जाएगा. ओके, जैसे मेरा चार पांच प्रॉपर्टीज है, मैं आज के आज बेचना चाह रहा हूं तो बिकेगा ही नहीं, और अगर एक महीने बेचना चाहूंगा तो बहुत ही बुरे दाम पे बेचना पड़ेगा. उसको अपने इलिक्विड बोलते हैं. एकदम करेक्ट बोला आपने, वेरी गुड. ठीक है, सो वनिशा अरोड़ा, वनिशा अरोड़ा बताइए मेरे को कोई इलिक्विड का एग्जाम्पल. एक मिनट, आप अनम्यूट हुए नहीं. यस वनिशा, कोई इलिक्विड का एग्जाम्पल. सर, रियल एसेट. Real asset, ठीक है. Real estate, yes sir. Property. Yeah, real estate is one of the best examples of illiquid because you cannot sell real estate fast. Okay, you have to really suffer a lot of loss if you do that. तो मैं क्या बता रहा था कि जो pension fund और foundations और endowment होते हैं ना, उनका time horizon बहुत long होता है. मतलब जैसे होता है ना, आज पैसा लगा रहे हैं यार, मेरे को बीच में पैसा नहीं चाहिए, सीधा 20 साल बाद चाहिए. आज पैसा लगा रहे हैं, मेरे को बीच में पैसा नहीं चाहिए, मेरे को सीधा 20 साल 30 साल बाद चाहिए. तो अगर बीच में पैसा नहीं चाहिए तो क्या प्रॉब्लम है अगर तुमने इलिक्विड में लगा दिया? तुमको तो पैसा बीच में चाहिए ही नहीं, क्योंकि इलिक्विड वाला चीज क्या पता बहुत हैवी रिटर्न दे देगा. पर बैंक्स लोग को तुरंत पैसा चाहिए बिकॉज डिपॉजिटर्स को पे करना है. इंश्योरेंस कंपनी को तुरंत पैसा चाहिए बिकॉज जो लोग इंश्योरेंस बाई किए थे उनको क्या पता क्लेम देना पड़े. तो बैंक्स को लिक्विडिटी चाहिए, इंश्योरेंस कंपनी को लिक्विडिटी चाहिए, पेंशन फंड को भी कुछ हद तक चाहिए, बट आई विल एक्सप्लेन व्हेन आई गो इन डीपर इनटू इट चैप्टर 2 में. उनको उनके पास समय रहता है बिकॉज रिटायरमेंट बाद में होगा. इट्स अ प्लान इन विच 20-30 साल बाद रिटायरमेंट होने वाला है. और फाउंडेशन एंडाउमेंट के पास भी क्या होता है, बहुत पैसा रहता है कि हाँ ठीक है, हम लोग को बीच में पैसा नहीं चाहिएगा ज्यादा. तो अकॉर्डिंगली वो लोग ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट में ज्यादा लगाते हैं पैसा. ठीक है, एज कम्पेयर टू बैंक्स एंड इंश्योरेंस. मैं एक एक वर्ड पे आ रहा था एंड आई एम टेकिंग माई ओन स्वीट टाइम टू डिस्कस द सेम. ठीक है, तो किसी किसी का अगर बैकग्राउंड स्ट्रॉन्ग होगा, द पर्सन मे नॉट लाइक द क्लास, आई कांट हेल्प. वी हैव टू टीच अकॉर्डिंग टू द लार्जर ऑडियंस. सो आई वॉज टीचिंग यू द वर्ड. पहले अपने क्या किए, अपने किए ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट का एक्सक्लूसिव डेफिनेशन कि सर जो भी ट्रेडिशनल नहीं है वो ऑल्टरनेट है. मेरे को तो स्टुपिडिटी लगा, तो हमने बात की चलिए सर ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट का इंक्लूसिव डेफिनेशन. उसमें एक वर्ड बताना था जो हैवी वर्ड था, क्वालिफाइंग इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट. तो इन्वेस्टमेंट इज ओके, इंस्टीट्यूशनल इज ओके. क्वालिफाइंग, क्वालिफाइंग का मतलब होता है, सुनिएगा, दोज इन्वेस्टमेंट्स इन विच रिटर्न्स आर एक्सपेक्टेड टू बी कमेंसुरेट टू रिस्क. दोज इन्वेस्टमेंट्स इन विच रिटर्न्स आर एक्सपेक्टेड टू बी कंपेरेबल टू रिस्क. यानी रिस्क अगर ज्यादा है तो रिटर्न भी ज्यादा, रिस्क अगर कम है तो रिटर्न भी कम. बहुत उल्टा पुल्टा रिस्क नहीं है. ठीक है, उनको अपने क्वालिफाइंग इन्वेस्टमेंट्स बोलते हैं. यानी क्वालिफाइंग इन्वेस्टमेंट मतलब वो इन्वेस्टमेंट जो लायक हो ओलंपिक में जाने लायक. ठीक है, जिसका रिटर्न्स कंपेरेबल टू इट्स रिस्क है, बहुत उल्टा पुल्टा रिस्क नहीं है, उनको क्वालिफाइंग इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट बोलते हैं. आई वुड लाइक टू राइट द वर्ड. क्वालिफाइंग मतलब क्या हुआ, रिटर्न्स, रिटर्न्स आर कंपेरेबल, कंपेरेबल टू रिस्क. Returns are comparable to risk. Returns are comparable to risk. Those are qualifying investments. ठीक है, तो मैं भी example नहीं ले पा रहा हूँ, but उल्टा पुल्टा investment कोई कर दिया. जैसे starting में जब Bitcoin चालू हुआ था ना, अभी नहीं पर पहले जब Bitcoin एकदम starting में चालू हुआ था, पहली बार सुने थे, तब अगर कोई Bitcoin से पैसा लगा रहे हैं ऐसा लॉटरी की आ रही है पार, that is not a qualifying institutional investment. All that could be subjective, gone into. So they are saying that if we look at the word qualifying institutional investment in that context, AI,
in that context AI alternate investment ka by inclusion definition kya hai? By inclusion definition hai, it includes the four categories. और आप लोगों को चारों category पता है? मैं चाहूँगा वो चारों category copy देखे बिना आप लोग chat box में लिखे. What are the four categories? Copy देखे बिना copy देख के लिख रहे हो तो यार मजा नहीं आएगा. वो चार categories क्या है? What are the four categories? What are the four categories? Yes, Yash, real assets tha, hedge fund tha, Vanisha, private equity tha, aur ek last wala kya tha? Structured product. Private equity or structured product, Anand Mirani, yes, structured product. So, वो चारों ही लिखा हुआ है. अब ये इतने बार इनका नाम बोल दिया ना तो मेरे ख्याल से आप लोग को नाम तो याद हो ही गया होगा. तो इट वॉज रियल एसेट्स, इट वॉज हेज फंड, इट वॉज प्राइवेट इक्विटी, इट वॉज स्ट्रक्चर्ड प्रोडक्ट. आई डोंट थिंक यू माइंड द फैक्ट दैट मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिखा. तो इंक्लूसिव डेफिनेशन में ये चारों दिया हुआ है कि दीज आर ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट्स. ऑल्सो इसमें भी फाइट है. बहुत जन बोलते हैं कि सर जो कुछ कुछ तरह का प्राइवेट इक्विटी है उसको ट्रेडिशनल मानना चाहिए. रियल एस्टेट है तो रियल एस्टेट पे आजकल म्यूचुअल फंड आते हैं. ऐसा म्यूचुअल फंड कॉल्ड रीट्स, REITs, तो वो तो नॉर्मल रिटेल पीपल भी लगाते हैं. तो अकॉर्डिंगली अपने को उसको भी ट्रेडिशनल मानना चाहिए. तो देयर इज अ फाइट इन दैट आल्सो. तो कोई भी बंदा अपने में जो बैठा है अगर वो बोलेगा यार कंफ्यूजिंग था क्या डेफिनेशन करा रहे थे, मैंने तो चालू ही किया था कि ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट का डेफिनेशन वेरी करता है. मैंने चालू उससे किया था. So I was not going for a perfect definition. Or definition se hoga bhi kya? Keval kya hota hai? Definition ko raise karne se kuch issues discuss hoti hai. Usse we are better knowledgeable. It's not that we are trying to do an equation 2 + 3 = 5. It is not that. ठीक है? So this is an inequality going on. Do not expect perfection over here. ठीक है? There's a dialogue said, progress is the key. Perfection is a myth. Progress is the key. Perfection is a myth. And believe me, that holds true in real life. Okay. So, inclusive definition mein ye charo diya hua hai. To maine ye first part complete kiya is chapter ka, jo section 1 tha definition. Okay. Section 1 kaha likha tha maine? Definition of AI. So, definition of AI mein do hai. Ek hai by exclusion aur ek hai by inclusion. Exclusion mein, we said everything which is not TI is AI. And what is TI? Long position in three things. Publicly traded equity, fixed income and cash. ठीक है तो बाकी सब चीज AI है. That stupidity. Inclusive definition. Sir, only qualifying institutional investment. Only qualifying institutional investment which falls in these four categories. That is AI. Qualifying institutional investment which falls in these four categories is AI. Sir, समझ में नहीं आया ये वाला पार्ट. रिटर्न्स आर कंपेरेबल टू रिस्क. इसको मैथमेटिकली बता नहीं पाए बिकॉज अभी तक अपने स्टैंडर्ड डेविएशन बीटा वगैरह किए नहीं है. तो मैं वो सब टर्म्स कैसे यूज करूं? पर जो फीलिंग होती है ना कि रिस्क के अनुसार रिटर्न है और रिस्क अनड्यूली हाई नहीं है. अगर अनड्यूली है तो नहीं जाना उस पर. तो दे आर नॉट क्वालिफाइंग. दे आर बार्ड. पेंशन फंड्स आर बार्ड दैट दे कैन नॉट इन्वेस्ट इन सच एंड सच प्लेसेस. ओके, फाउंडेशन सब बार्ड, प्रिवेंटेड. तो जहां बार्ड है वो तो आएगा ही नहीं. और जो आएगा वो भी इन चारों कैटेगरी का ही अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट होगा. ठीक है? तो नॉट अ बिग थिंग. वेरी वेरी इजी डिस्कशन ओवर. एंड वी ऑल्सो डिस्कस्ड लॉन्ग एंड शॉर्ट पोजिशन एज अ पार्ट ऑफ इट. ठीक है? चलिए अब मैं कुछ वर्ड्स लिख रहा हूँ बोर्ड पे और उसकी इमेजेस दिखा रहा हूँ. आपको बता रहे हैं किसकी इमेज है. वर्ड देख लीजिएगा. वर्ड्स वर्ड देखिएगा. फार्म लैंड, टिम्बर लैंड, यूटिलिटीज, ओके. लेट मी शो यू द इमेजेस. जस्ट वन सेकेंड. So here you have the images. Oh, लिखा हुआ है heading. Sorry, heading ही लिखा हुआ है. I'm sorry. तो आप बोलो ये क्या? तो this is a farmland. ठीक है? खेती, farmland.
टिम्बर लैंड, ओके, जो जहां पे लंबर प्रोड्यूस होगा, पेपर के लिए लंबर, लंबर काट गोला, ठीक है, टिम्बर लैंड, सी पोर्ट, ओके, सी पोर्ट, रियल एस्टेट, नॉर्मली बिल्डिंग्स कंस्ट्रक्ट हो रही है, यूटिलिटीज, इलेक्ट्रिसिटी लाइन, सीईएससी, अंडरस्टैंडिंग? नाउ ये जो प्रोमिनेंट टाइप्स ऑफ रियल एसेट्स है, ये प्रोमिनेंट टाइप्स ऑफ रियल एसेट्स है, ठीक है, ये प्रोमिनेंट टाइप्स ऑफ रियल एसेट्स है जो अपना नेक्स्ट डिस्कशन होने वाला है, ठीक है. किसी किसी का 10-10 डाउट आ रहा है, एक सेकेंड, कुछ गड़बड़ हुआ है क्या? लेट मी चेक, आई एम जस्ट चेकिंग व्हाट्स द प्रॉब्लम. और नाम लिखा हुआ था, साउंड बंद हो गया है, इज इट? नहीं नहीं, आपका बंद हुआ होगा वहां पे. प्रतीक, साउंड एकदम ठीक चल रहा है. तो आई वॉज ट्राइंग टू गो इन टू रियल एसेट्स, रियल एसेट्स. सो इन दैट केस प्रतीक डागा, ओके, आप जवाब दीजिएगा, ठीक है. प्रतीक डागा, आप जवाब दीजिएगा, मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं. प्रतीक डागा, लेट्स होप आपका साउंड भी वर्क कर रहा है, वो भी चेक हो जाएगा. प्रतीक डागा, आई एम आस्किंग यू अ क्वेश्चन. प्रतीक? यस सर, साउंड नाउ क्लियर. या ठीक है, अब सुनिए प्रतीक. यस सर. एक होता है ऑयल, और दूसरा होता है ऑयल एक्सट्रैक्शन का राइट्स. यस सर. एक होता है ऑयल और एक होता है ऑयल एक्सट्रैक्शन का राइट्स. यस सर. यस सर. तो ये दोनों का दोनों रियल एसेट्स कैटेगरी में आते हैं, माने वेदर यू इन्वेस्ट इन ऑयल और वेदर यू अक्वायर राइट्स टू एक्सट्रैक्ट ऑयल फ्रॉम पर्टिकुलर प्लेस. सुनते हैं ना, गोदावरी बेसिन में ऑयल निकालना वगैरह, राइट्स मिलता है ONGC को, रिलायंस को, ठीक है ना. तो ऑयल और ऑयल निकालने का राइट्स, ठीक है, इनमें से विच ऑफ देम, इनमें से विच ऑफ देम विल फॉल, आई हैव टू राइट द नेम सो दैट यू आर, इट्स कम्युनिकेटेड, जस्ट वन सेकेंड, आई एम गोइंग टू द शेयर स्क्रीन. या ये तीन वर्ड लिखे हुए हैं, अब चौथा वर्ड देखिएगा, नेचुरल रिसोर्सेस, और एक वर्ड है कमोडिटी, और एक वर्ड है इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है. तो आपके सामने कितने वर्ड्स लिखे हुए हैं? फार्मलैंड, टिम्बरलैंड, यूटिलिटीज, नेचुरल रिसोर्सेस, कमोडिटीज, इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है. तो प्लीज टेल मी, ऑयल वर्सेस ऑयल राइट्स विल फॉल अंडर विच कैटेगरी? ऑयल अंडर विच कैटेगरी? ऑयल का राइट्स निकालने का, एनर्जी का राइट्स निकालने का विल फॉल अंडर विच कैटेगरी? ऑयल विल बी अंडर कमोडिटी. और एक कैटेगरी ना भूल गया, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, ठीक है. हाँ, क्या बोले आपने? ऑयल विल फॉल अंडर कमोडिटी. ऑयल इज अ कमोडिटी, देयर इज नो डाउट अबाउट इट. एंड ऑयल का एक्सट्रैक्शन का राइट्स, इंफ्रास्ट्रक्चर और नेचुरल रिसोर्स. ऑयल का एक्सट्रैक्शन का राइट्स विल फॉल अंडर, यू आर सेइंग नेचुरल रिसोर्स या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर, कौन सा आपको ज्यादा राइट लग रहा है? नेचुरल रिसोर्सेज. करेक्ट है, नेचुरल रिसोर्स. नेचुरल रिसोर्स का मतलब वो रिसोर्सेज जो कि ह्यूमन बींग्स ने ज्यादा ऑल्टर नहीं किए, माने कोई चीज अगर मिल गया जमीन के नीचे खुदा हुआ, ठीक है, या कोल रिजर्व्स, जैसे निर्मला सीतारमन ने कोल को प्राइवेटाइज करने का डिसाइड कर लिया, तो आज कोल इंडिया का स्टॉक जोर से गिरा, ठीक है, बिकॉज का मोनोपोली चला गया. तो कोल को जो एक्सट्रैक्शन का राइट्स है ना, वो राइट्स अगर बाई कर रहे हैं तो वो नेचुरल रिसोर्स है, और जो कोल निकल रहा है वो कमोडिटी है, ठीक है. और एक चीज, जस्ट स्टे विद अस एंड प्लीज आंसर वो क्वेश्चन. आपको हो सकता है नाम यहाँ का याद हो गया ना, फार्म लैंड, टिम्बर लैंड, यूटिलिटीज, नेचुरल रिसोर्स, कमोडिटी, इंफ्रास्ट्रक्चर, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी. तो स्टे विद मी प्लीज, जस्ट वन सेकेंड. यस सर. या इसको आप किस पे डालोगे? सी पोर्ट को? इंफ्रास्ट्रक्चर. इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, ये तो रियल एस्टेट हो गया, नॉर्मल लैंड बिल्डिंग, ठीक है. ये किस पे डालोगे? इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन और डिस्ट्रीब्यूशन, तो सर यूटिलिटीज.
यूटिलिटीज है, वैसे यूटिलिटीज में गलती अलग से हेडिंग दे दिया. यूटिलिटीज इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर. यूटिलिटीज इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर. आई शुड नॉट हैव गिवन द सेपरेट हेडिंग. तो यूटिलिटी इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर. रोड्स, सी पोर्ट्स, एयरपोर्ट्स, ठीक है, यूटिलिटीज, ऑल दीज आर पार्ट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर. ठीक है, ऑल दीज आर पार्ट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर. ये सब के बारे में अपना कॉमन सेंस नॉलेज बहुत स्ट्रांग है. लास्ट किसी और से पूछता हूँ एक बार, आपको म्यूट करके, जस्ट वन सेकेंड. किसी और से पूछ रहा हूँ. यस, हैंड रेज कीजिएगा किसी को जवाब देना हो तो. इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का एग्जाम्पल क्या हुआ? Okay, you can raise your hand. Intellectual property rights is a type of real assets. Okay, Piyush wants to answer. Yes, Piyush. Piyush, आपकी आवाज नहीं आ रही है पीयूष. तो मैं दूसरे पर्सन पे जा रहा हूँ. श्रेयस. Am I audible? Who is it? Shreya. Yeah, Shreya. Shreya, tell me. Sir, prejudice. बोलिए. Patent. Patent, copyrights वगैरह ये सब intellectual property rights में आते हैं. एकदम सही बोला. Patent, copyrights वगैरह ये सब intellectual property rights के अंदर आते हैं. ठीक है? रियल एसेट्स के अंदर क्या क्या आता है ये आपको समझ, ये आपको एक बता दिया मैंने, ठीक से समझाया नहीं है. I only mentioned what comprises real assets. Okay, so let me just explain more nicely what comprises real assets, because I have not explained, I have just spoke about words. ठीक है, I am just coming to it. Listen carefully please. ये utilities अलग से नहीं आएगा. Utilities तो part of infrastructure हो गया. So, अपने डिस्कस कर रहे रियल एसेट्स. रियल एसेट्स का मतलब हुआ डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इन. ओके, जस्ट वन सेकेंड, आई टेक वन मिनट. ठीक है, नो इश्यूज. डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इन non-financial assets. That's called real assets. Real assets का definition क्या हुआ? Direct investment in non-financial assets. तो non-financial assets तो आप लोग समझ गए होंगे, और direct investment, because if I buy the stock of Tisco, मैं अगर Tisco का share buy करता हूँ, ठीक है? तो in that case तो देखा जाए तो मैं steel में exposure ले रहा हूँ, steel में. पर वो iron steel में exposure का क्या फायदा या घाटा होगा वो डिपेंड करता है टिस्को का मैनेजमेंट स्टील बिजनेस को कैसे चलाएगा. तो इनडायरेक्टली मेरा एक्सपोजर टिस्को के प्रमोटर्स पे, टिस्को के मैनेजमेंट पे हो गया, जबकि मेरे को नहीं लेना है. मेरे को केवल ये बेट करना है कि स्टील का दाम बढ़ेगा, तो मैं स्टील पे इन्वेस्ट करूंगा ना, मैं टिस्को में इन्वेस्ट नहीं करूंगा. मेरे को लगता है क्रूड ऑयल का दाम बढ़ेगा तो मैं ONGC में क्यों इन्वेस्ट करूं. मेरा मन, मैं क्रूड ऑयल में इन्वेस्ट करूंगा, ONGC में नहीं करूंगा. तो अगर आप ONGC में इन्वेस्ट कर रहे हैं बिकॉज ऑफ क्रूड ऑयल, दैट इज इनडायरेक्ट, दैट्स अ फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट ट्रेडिशनल. बट अगर आप डायरेक्टली क्रूड ऑयल बाई कर रहे हैं तो दैट इज वॉट, दैट इज रियल एसेट्स. ठीक है, तो आई थिंक डिफरेंस नहीं आ जाए कि सर वो जो कमोडिटी कंपनीज है उनका शेयर्स बाई कर रहे हैं तो क्या वो रियल एसेट्स हुआ? नहीं हुआ. ठीक है, वो रियल एसेट्स नहीं हुआ. अगर आप डायरेक्ट बाई कर रहे हैं उस कमोडिटी को, कंजम्पशन कर रहे हैं, फॉर कंजम्पशन यूज, वॉट एवर, फॉर इन्वेस्टमेंट, दैट इज अ केस ऑफ रियल एसेट्स. डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इन नॉन फाइनेंशियल एसेट्स. नाउ रियल एसेट्स के अंदर कैटेगरी क्या है? कौन सा छुट गया मेरे से? RETL FL INF IP. सबको इनका फुल फॉर्म समझ में आ रहा है? देखिए एक बार, इनका सबका फुल फॉर्म समझ में आ रहा है कि? जस्ट थिंक इट इन योर माइंड. आई थिंक समझ में आ रहा होगा. आई एम वेटिंग.
RE, real estate, TL, timberland, FL, farmland, INF, infra, okay, infrastructure, IP, intellectual property rights, commodity, natural resource. अगर किसी को इसके प्रति कमती फीलिंग आ रहा है, नेचुरल रिसोर्स के प्रति कमती फीलिंग आ रहा है, तो नेचुरल रिसोर्स का मतलब हो गया मिनरल राइट्स, एनर्जी राइट्स, कोई चीज निकालने का राइट्स। तो कमोडिटी और नेचुरल रिसोर्स में डिफरेंस है, जब वो निकल जाता है तब वो कमोडिटी है, जब उसका राइट्स मिल रहा है तो वो नेचुरल रिसोर्स है। ठीक है, तो क्या होगा यहाँ पे सुनिएगा प्लीज। सपोज देयर इज अ फंड, दिस इज अ फंड एंड दिस इज अ नेचुरल रिसोर्स फंड। इस नेचुरल रिसोर्स फंड में एंडाउमेंट और पेंशन फंड ने पैसा लगाया, ओके, एंडाउमेंट, एंडाउमेंट वन, एंडाउमेंट टू, पेंशन फंड वन, पेंशन फंड टू ने पैसा लगाया, कितना, $100 million, $200 million एंड सो ऑन लगा, और इसने इन्वेस्ट किया इन सम एनर्जी राइट्स इन यूगोस्लाविया, इसे इन्वेस्ट किया इन सम मिनरल राइट्स इन इंडिया। अब क्या होगा, उससे जो एनर्जी निकलेगा और उससे जो मिनरल निकलेगा वो बिकेगा, तो वी आर होपिंग दैट ये फंड इतना बढ़िया से एनर्जी निकालेगा, मिनरल निकालेगा कि अल्टीमेटली जाके ये फायदा दे पाए इन सारे इन्वेस्टर्स को। तो ये सारे इन्वेस्टर्स इस फंड में पैसा लगाए और ये फंड पूरी दुनिया में खोज के कहां कहां राइट्स बिक रहा है उसको इवैल्यूएट करके इन्वेस्ट किया, और इन्वेस्ट करने के बाद उससे जो आउटपुट है वो निकाल के उसको सेल करेगा और उससे रिटर्न पास ऑन होगा। ठीक है, उससे रिटर्न पास ऑन होगा, दिस इज हाउ इट वर्क्स। ओके, सपोज मैं दूसरा फंड बोलता हूं, देयर इज अनदर फंड एंड दिस इज एन इंफ्रा फंड, इंफ्रा फंड है, इसमें भी पेंशन फंड, एंडाउमेंट फंड ने पैसा लगाया, लगाने के बाद ये जो एंडाउमेंट फंड है, सॉरी ये जो इंफ्रा फंड है, इट्स पुटिंग मनी इन क्या बोलते हैं, योर एयरपोर्ट्स, इन सी पोर्ट्स, ओके, इन टोल ब्रिजेस, टोल ब्रिजेस पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, कल भी फाइनेंस मिनिस्टर ने बात किया था, इन सब में पैसा लगा रहा है जिससे रिटर्न्स हाई आए। अंडरस्टूड, सो दिस आर बिग टाइम इन्वेस्टमेंट्स इन ऑल दोस एरियाज, इंफ्रा फंड, टिम्बरलैंड, फार्मलैंड, ये सारा का सारा इन्वेस्टमेंट्स हो रहा है। ठीक है, एक बार मैं डाउट्स ले रहा हूँ, जस्ट वन सेकेंड, बिकॉज काफी सारे वर्ड्स बोल दिए, आई एम जस्ट टेकिंग सम डाउट्स। यस, यू कैन रेज योर हैंड्स प्लीज, in case you have a doubt, you should be having, because a number of things have been spoken, this is the correct opportunity to have doubts, you got to raise your hands. Shreyash haath utha rakhe, yes Shreyash, सर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप एग्जैक्टली क्या रहता है? पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप अभी एकदम रियलिटी है इंडिया में, और ज्यादा होने वाला है, इन द सेंस दैट गवर्नमेंट के पास रिसोर्सेज नहीं है, ठीक है, ना ही फाइनेंशियल और ना ही ह्यूमन, फॉर द पर्पस ऑफ डेवलपिंग ह्यूज इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, बी इट सी पोर्ट्स, एयरपोर्ट्स, रोड्स, ब्रिजेस, तो गवर्नमेंट क्या करेगा कि उनका राइट्स ऑक्शन करेगा कि यहां से यहां तक का ब्रिज बनाना है, कौन बनाएगा, तो राइट्स ऑक्शन होगा, जो हाई बिड करेगा उसको ऑक्शन में जीत जाएगा, और उसके बाद वो वहां ब्रिज बनाएगा, ब्रिज बना के टोल टैक्स कलेक्ट करेगा, और टोल टैक्स तो कितना कलेक्ट होता है आपको पता ही है, तो इन्वेस्टमेंट हुआ ना, यू आर इन्वेस्टिंग राइट्स ऑन अ लॉट ऑफ स्ट्रीम ऑफ कैश फ्लोज इन द फॉर्म ऑफ टोल टैक्स, तो एक टाइप ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट हो गया। Shreyash, is it okay? Thank you. Yeah. और कोई डाउट प्लीज, डाउट मेरे ख्याल से डाउट होना चाहिए था यहाँ पे। सनत, ब्रज, कोई डाउट है? या विद्या खन्ना, सर्विस कंसेशन अग्रीमेंट सही बोल रही है,
कि सर्विस रेंडर कर रहे हैं वो लोग कमती दाम पे लीज पे देता है कोई चीज और वो लीज पे जो चीज देता है प्राइवेट सेक्टर उसको यूज करके सर्विस रेंडर करता है हायर दाम पे, दैट इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट। ठीक है, वो विद्या खन्ना आपने एकदम सही बोला है। वॉट इज एंडाउमेंट, ये पूछा है किसी ने, उसका नाम नहीं पता। एंडाउमेंट के लिए आप याद करो किसी कॉलेज को, कोई कॉलेज में उसका जो एक्सपेंशन होता है, नई बिल्डिंग्स बनती है वगैरह, और जो खर्चा होता है लाइब्रेरी बनती है उसके लिए वो लोग एक फंड रखते हैं। तो कॉलेज के जो एल्यूमनाई लोग है ना वो लोग कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं, बहुत सारे लोग कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं, और वो पैसे से वो पैसा इन्वेस्ट किया जाता है इंटू अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट इन इक्विटी स्टॉक्स बॉन्ड्स एंड ऑल दैट, और उससे जो रिटर्न आता है उनसे सब कॉलेज का एक्टिविटीज चलता है, उसको एंडाउमेंट बोलते हैं। बट देन वंस अगेन चैप्टर वन में एंडाउमेंट है नहीं, चैप्टर टू में एंडाउमेंट है। तो मैंने अगर एंडाउमेंट में रुक के वहां एक्सप्लेन नहीं किया, दैट्स बिकॉज वो एंडाउमेंट चैप्टर वन में नहीं है। पर मैंने फीलिंग दिया कॉलेज फाउंडेशन, गेट्स फाउंडेशन, पेंशन एम्प्लॉइज का रिटायरमेंट, तो आई गिव द हिंट ऑफ एवरीथिंग। ठीक है, ओके, सो आई होप दैट वॉज क्लियर। एक बार अब दिखाते हैं आपको कौन सा सप्लीमेंटल नोट्स मिलने वाला है जिससे आपको अधूरापन नहीं लगे। तो आई एम जस्ट शोइंग यू द टाइप ऑफ नोट्स दैट वी विल सप्लीमेंट विथ यू, so that you are 100% sure ki yaar sab cheez to mil gaya, there is no doubt about it at all. Just one second, let me show you. Dekhiye ye jo hai aapke samne jo khula ye to core readings hai, these are the core readings, माने इंस्टीट्यूट का राइटअप है, ये इंस्टीट्यूट का राइटअप है जो एनरोलमेंट करने पे ही मिलता है। ठीक है, ये किंडल वर्जन है, तो ये इंस्टीट्यूट का राइटअप है। ये राइटअप जो पढ़ता है वो बंदा टॉप क्लास हो जाता है, पर ये पढ़ने में बहुत खराब लैंग्वेज यूज कर रहा हूं, फटता है। ठीक है, बिकॉज टू मच डिटेल इज रिटन, तो अकॉर्डिंगली अगर हम लोग पढ़ा रहे हैं और किसी का रीडिंग हैबिट ज्यादा डेवलप नहीं है, दैट पर्सन मे नॉट रीड द core readings, आप skip कर सकते हो, you can rest on our notes, our knowledge and question solving. उसके बाद मैं और चीजें दिखा रहा हूं, just one second. So here we have तो ये देखिए, ये नोट्स है चैप्टर वन का, समरी ऑफ द कोर, जो समरी जो कोर में था ना उसको समराइज किया हुआ है। तो आई स्टार्टेड विद अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट बाय एक्सक्लूजन, ठीक है, बाय एक्सक्लूजन, कि जो भी ट्रेडिशनल नहीं है वो सब अल्टरनेट है। देन अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट बाय इंक्लूजन, ठीक है, उसके बाद जाके रियल एसेट्स का चालू हुआ, और रियल एसेट्स में इफ यू चेक रियल एसेट्स में क्या क्या लिखा हुआ है, तो रियल एसेट्स में वी हैव real assets mein we have investments in which the underlying assets involve direct ownership, can you see that, direct ownership of non financial assets rather than ownership of financial assets, theek hai, uske baad ye word mera miss ho gaya, ye word maine miss kiya, very important word, operationally focused real assets, do tarah ke real assets hai, ek operationally focused aur ek non operationally focused, please pay attention, ऑपरेशनली फोकस्ड रियल एसेट्स का मतलब हुआ वो रियल एसेट्स जिसमें मैनेजरियल एक्सपर्टीज चाहिएगा मैनेज करने के लिए, मैनेजरियल एक्सपर्टीज चाहिएगा उसको मैनेज करने के लिए, उसको बोलते हैं ऑपरेशनली फोकस्ड रियल एसेट्स। ओके, जैसे कि रियल एस्टेट, अगर एक प्रॉपर्टी है बहुत बड़ी प्रॉपर्टी, उसको तो मैनेज करना पड़ेगा ना, तो मैनेजमेंट कैसा परफॉर्म करेगा वो भी इंपॉर्टेंट है। इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेज करना पड़ेगा सीपोर्ट एयरपोर्ट को, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, वो जो ऑथर है जिसका कॉपीराइट्स वगैरह है वो सब मैनेज करना पड़ेगा, तो दे आर कॉल्ड ऑपरेशनली फोकस्ड रियल एसेट्स। जबकि अगर कोई ऑयल रिजर्व्स बाय करता है, इट रिक्वायर्स लेस डे टू डे मैनेजरियल अटेंशन। ठीक है, तो दो तरह का रियल एसेट्स होता है, एक ऑपरेशनली फोकस्ड, उसका एग्जाम्पल क्या है, उसका एग्जाम्पल हो गया अपना रियल एस्टेट,
उसके बाद इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी और इंफ्रास्ट्रक्चर, और जो कमोडिटीज वगैरह है उनमें मैनेजरियल एक्सपर्टीज नहीं चाहिए, वैसे तो हर चीज में ही चाहिए, बट अपने बात करें जैसे एक एयरपोर्ट को मैनेज कर रहे हैं ना, वैसा मैनेजमेंट इज नॉट रिक्वायर्ड इन अदर्स. तो ऑपरेशनली फोकस्ड रियल एस्टेट, ठीक है, रियल एस्टेट इंक्लूड्स लैंड, फिर टिम्बर लैंड, ये सब बताया हुआ है, फिर फार्म लैंड बताया हुआ है. तो यू विल रीड दीज नोट्स बिकॉज दीज आर रिटन इन अ वेरी वेरी समराइज्ड मैनर. ये बहुत ही समराइज्ड मैनर में लिखा हुआ है ये सारा नोट्स, ठीक है. और नेचुरल रिसोर्सेज उनका एग्जांपल्स, इंफ्रास्ट्रक्चर्स का एग्जांपल्स. तो मेरे को कुछ और भी टर्म्स देखे वो मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ बिफोर आई लीव दिस एरिया ऑफ रियल एसेट्स. जस्ट वन सेकेंड, आई एम जस्ट एक्सप्लेनिंग टू यू दिस एंटायर स्टफ. ओके, ओके, सो लिसन प्लीज. जो अपना कमोडिटीज है ना, विच मेनी ऑफ यू वुड बी इंटरेस्टेड, कमोडिटीज कैन बी कैटेगराइज्ड इनटू प्रेशियस मेटल्स. प्रेशियस मेटल्स का नाम सोच लीजिएगा प्लीज, मैं चैट देखूंगा अभी. प्रेशियस मेटल्स, उसके बाद इंडस्ट्रियल मेटल्स, इंडस्ट्रियल मेटल्स का भी नाम सोच लीजिएगा. उसके बाद एनर्जी प्रोडक्ट्स, एनर्जी प्रोडक्ट्स. उसके बाद एग्री प्रोडक्ट्स, एग्री प्रोडक्ट्स. तो दीज आर द कैटेगराइजेशन ऑफ कमोडिटीज, प्रेशियस मेटल्स, इंडस्ट्रियल मेटल्स, एनर्जी प्रोडक्ट्स, एग्री प्रोडक्ट्स. सबका नाम मेरे ख्याल से चैट बॉक्स में आ गया होगा, आई एम जस्ट चेकिंग आउट. ओके, चैट बॉक्स में सबका नाम आया होगा, लेट मी चेक. यस, गोल्ड सिल्वर गोज इनटू प्रेशियस मेटल्स. उसके बाद कॉपर एल्यूमिनियम दैट गोज इनटू इंडस्ट्रियल मेटल्स. उसके बाद क्या था और, एग्रीकल्चरल में जाहिर है वीट, राइस, कार्डमम, ठीक है ना, मस्टर्ड, ये सब एग्री में आ गया. और एनर्जी में क्या आ गया, ऑयल, पेट्रोलियम, ठीक है, वो सारा का सारा अपना उसमें आ गया, एनर्जी प्रोडक्ट्स. तो कमोडिटीज ये सारे टाइप्स के होते हैं. अब ये कमोडिटीज में अपने कैसे कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, हाउ टू expose ourselves to commodity, how to expose ourselves to commodity. Sir, commodity में कैसे invest करें, how to expose ourselves to commodity, बताइएगा. Commodity में कैसे invest कर सकते हैं, यहां मेरे को common sense answer चाहिए. Let me see which of you can reply. You can raise your hand. Vanisha, आपका hand शुरू से raised है, तो मैं आपको फिर से मौका दे रहा हूँ, शायद आपने वापस से रेस किया होगा. यस वनीशा, सर कमोडिटीज में इन्वेस्ट करने का एक तरीका फ्यूचर्स हो सकता है. ठीक है, आप रुक जाइए एक बार. इन्होंने एक टेक्निकल टर्म यूज किया, फ्यूचर्स. बहुत सारे लोग फ्यूचर्स को जानते नहीं होंगे. फ्यूचर्स का मतलब हो गया कॉन्ट्रैक्ट टू बाय और सेल समथिंग इन फ्यूचर. फ्यूचर्स ना, यानी कॉन्ट्रैक्ट टू बाय, बाय माने लॉन्ग, या कॉन्ट्रैक्ट टू सेल, सेल माने शॉर्ट, बट नॉट टुडे, आफ्टर वन मंथ और आफ्टर टू मंथ. तो एक महीने या दो महीने बाद का कॉन्ट्रैक्ट इज कॉल्ड अ फ्यूचर्स. ये बोलने से फ्यूचर्स खत्म नहीं हुआ, इनफैक्ट चालू भी नहीं हुआ, ठीक है. बट एक बार मैं बीच में क्या बताऊं, एकदम सही बोला सर, कौन ऑयल खरीदेगा, इससे बढ़िया ऑयल का कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए, ठीक है ना. यस वनीशा, कंटिन्यू. सर फ्यूचर्स हो सकता है, फिर एक हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं. ठीक है, फ्यूचर्स फॉरवर्ड एक ही जैसा होता है. फ्यूचर्स जो है वो एक्सचेंजेस में मौजूद है, एनएससी बीएससी में, और फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जो है वो एक्सचेंजेस में नहीं होता है, वो एक दूसरे के साथ करना पड़ता है, ठीक है ना. ठीक है वरीश, एक बार आप रुक जाइए. सुशांत बिंदल बताइए, अपार्ट फ्रॉम फ्यूचर्स एंड फॉरवर्ड, हाउ डू वी गेट एक्सपोजर टू कमोडिटीज. तो MCX तो फ्यूचर्स ही है. आपने जो बोला MCX, वो तो प्लेस है जहां पे फ्यूचर्स बाई या सेल कर सकते हैं, ठीक है. तो दैट इज द सेम आंसर. यस शुभम, शुभम कुमार, प्लीज टेल मी, हाउ डू वी एक्सपोज आवर सेल्फ टू कमोडिटी.
सर हम लोग बाई कर सकते हैं प्रीसियस मेटल्स या फिर हम लोग शेयर इक्विटी खरीद सकते हैं। ठीक है मेरे को ओके ओके और नहीं और नहीं और नहीं। तो दो तरीका शुभम ने बता दिया। शुभम ने बोला सर डायरेक्टली बाई कर लीजिए, गोल्ड का बार्स बाई कर लीजिए ना, बहुत जन जो कच्चा पक्का करते हैं खासकर वो लोग गोल्ड का बार खरीद लेते हैं एंड दे जस्ट कीप इट, कहीं छुपा दिए। खैर मैं वो कच्चा पक्का भी नहीं जा रहा था, आई मीन टू से यू कैन बाय गोल्ड बार्स, ठीक है, एंड यू कैन कीप इट एंड देन सेल इट व्हेन द प्राइस राइजेस। ठीक है, तो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो गया। और शुभम ने यही बोला कि सर किसी कंपनी का शेयर बाई कर लिए, वो कंपनी जो उस कमोडिटी में डील करती है, तो लॉजिकली तो वो अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट हुआ नहीं, बिकॉज हमने रियल एसेट्स क्या डिफाइन किया था, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इन नॉन फाइनेंशियल एसेट, ये इनडायरेक्ट हो गया, बट कमोडिटी के तरफ एक्सपोज करने का तो ये तरीका है। आप लोग को पता है, आप लोग को पता है क्या, जब क्रूड ऑयल प्राइस नेगेटिव हुआ नेगेटिव, तो जिन्होंने क्रूड बाई कर रखा था फ्यूचर्स और वो माइनस में चला गया, तो उनको कितना लंबा लॉस हुआ। उसके कारण एमसीएक्स ने 300% मार्जिन कर दिया। 300% मार्जिन का मतलब अगर 100 रुपया का कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, तुमको 300 रुपया जमा करना पड़ेगा सिक्योरिटी डिपॉजिट। आज तक जिंदगी में ऐसा नहीं हुआ है, बिकॉज अगर 100 रुपये का चीज बाई करने का बात किए तो डिफॉल्ट तो 100 का ही हो सकता है, उन्होंने 300 मांगा है, बिकॉज तो माइनस भी हो सकता है ना। ठीक है, तो क्या बोलते हैं, इस तरह का स्टफ हुआ फ्यूचर्स मार्केट में। तो अपने आजकल क्या हो रहा है, जैसे मैं फॉर एग्जाम्पल क्रूड ऑयल बाई नहीं कर पा रहा हूँ, बिकॉज क्रूड ऑयल का फ्यूचर्स में 300% मार्जिन लगेगा, तो मैं ONGC लेके बैठा हूँ। ठीक है, आई हैव बॉट ONGC एज एन इन्वेस्टमेंट, जो कि 6 महीने 1 साल बाद देखा जाएगा, बिकॉज ऑयल विल गो टू $40-$45 एट लीस्ट एंड ONGC विल अकॉर्डिंगली राइज। ठीक है, सो स्टॉक्स के थ्रू इन्वेस्ट करना। ठीक है, कोई बलरामपुर चीनी मिल्स में इन्वेस्ट कर रहा है फॉर द पर्पज ऑफ शुगर, बजाज हिंदुस्तान में इन्वेस्ट कर रहा है फॉर द पर्पज ऑफ शुगर, तो ये हो गया। तो एक हो गया फ्यूचर्स, एक हो गया डायरेक्ट, एक हो गया क्या बोलते हैं स्टॉक्स, और एक होता है एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। नाम सुना है क्या आपने, ETF? यस, किसने लिखा है, सक्षम ने लिखा है, गोल्ड ETF, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। आपने नाम सुना है गोल्ड ETF, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड इज द इन थिंग, बिलीव मी, द फ्यूचर बिलोंग्स टू ETF। जब तक आप CIA कंप्लीट करेंगे या जो भी करेंगे, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड इतना ज्यादा और बढ़ चुका होगा, वर्ल्ड में तो बढ़ चुका, इंडिया में इट हैज जस्ट स्टार्टेड ग्रोइंग। सो मच ऑफ मनी इज गोइंग टुवर्ड्स ETF, बिकॉज एक ETF एक ऐसा फंड है जो कि रिटेल इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट कर सकते हैं और वो बाजार में ट्रेड होता है। इट इज एक्सचेंज ट्रेडेड फंड ना, फंड क्या हुआ, जो सबका पैसा इकट्ठा करके कहीं लगाता है, जैसे म्यूचुअल फंड, पर ETF एक ऐसा म्यूचुअल फंड है, सोचो, जो बाजार में ट्रेड हो रहा है। ठीक है, जिसमें जब चाहे पैसा बाई सेल कर सकते हैं अपने उस चीज को। ऑफ कोर्स और कॉम्प्लिकेटेड है, मैं उस पर जा नहीं पाऊंगा। ठीक है, दैट्स नॉट माय फोर्टे राइट नाउ। आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन कमोडिटी में कैसे एक्सपोजर ले, चार तरीका। नंबर वन फ्यूचर्स, फ्यूचर्स में फॉरवर्ड भी आ गया। नंबर टू सर शेयर्स बाई कर लीजिए। नंबर थ्री उस कमोडिटी को बाई कर लीजिए। नंबर फोर ETF बाई कर लीजिए। आई नो ETF ठीक से समझ में नहीं आया होगा, बट वो इस चैप्टर का पार्ट है ही नहीं। ठीक है ना, रीट्स अलग चीज हो गया। अर्पित, रीट्स हो गया उसके जैसा, क्या बोलते हैं, म्यूचुअल फंड में, मैंने रियल एस्टेट में लगाने का, तो आप लाइक रीट बोल रहे हैं, सही बोल रहे हैं। ठीक है, रीट्स हो गया म्यूचुअल फंड व्हिच विल इन्वेस्ट इन रियल एस्टेट। ठीक है, एक बार लिख ले वहां पे, अगर नोट्स बना रहे थे तो एक मिनट। तो हाउ टू इन्वेस्ट इन कमोडिटी का चार आंसर, फ्यूचर्स एंड फॉरवर्ड, ये बात का कॉन्ट्रैक्ट हो गया, और दूसरा है अपना डायरेक्ट, यानी कैश बोल देता हूं, डायरेक्ट, दैट इज कैश इन्वेस्टमेंट, फिजिकल, फिजिकल लिखे, इनफैक्ट फिजिकल बेटर है, सब फिजिकली गोल्ड बाई कर रहे हैं। तीसरा हो गया अपना इन्वेस्ट इन शेयर्स ऑफ कमोडिटी कंपनीज, और चौथा हो गया अपना क्या था लास्ट वाला, ETF, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड, जिसको ठीक से समझा नहीं पाया, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड, बिकॉज उसका मौका नहीं था, ओके, गिवन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द डिस्कशन। तो एक्सचेंज ट्रेडेड फंड का बेस्ट एग्जांपल इंडिया में गोल्ड ETF, एकदम सही बोला, गोल्ड ETF इज द बेस्ट एग्जांपल। यू वॉन्ट टू एक्सपोज योर सेल्फ टू गोल्ड, बाय गोल्ड ETF, देर इज नो प्रॉब्लम इन इट। इतना सारा गोल्ड ETF मौजूद है, HDFC का है, ठीक है, तो सारे के सारे जितने म्यूचुअल फंड हाउसेज है सबका गोल्ड ETF है।
ठीक है ना, HSBC का सबका गोल्ड ETF है, तो गोल्ड ETF क्या फंड हो गया, पैसा लगाओ वो गोल्ड में इन्वेस्ट कर देगा तुम्हारे बिहाफ में, ठीक है। सो दीज आर द डिफरेंट वेज बाय विच यू इन्वेस्ट इन कमोडिटीज, ठीक है, बाय विच यू इन्वेस्ट इन कमोडिटीज। और एक वर्ड जो भूल गया था वो था सर रियल एसेट्स, दो तरह का हो सकता है, एक है ऑपरेशनली फोकस्ड और एक होता है अदर्स। ऑपरेशनली फोकस्ड पे बहुत ज्यादा मैनेजमेंट रिक्वायर्ड है, मैनेजमेंट स्किल्स आर रिक्वायर्ड, मैनेजमेंट स्किल्स के ऊपर डिपेंडेंट है, मैनेजमेंट स्किल्स। और इसमें तीन है, एक था रियल एस्टेट, एक था फार्मलैंड, एक था फार्मलैंड में चाहिए, स्टेबल लैंड में भी चाहिए, और एक था अपना इंफ्रास्ट्रक्चर। दीज रिक्वायर अ लॉट ऑफ मैनेजमेंट स्किल्स, ठीक है। जस्ट बिकॉज प्रॉपर्टी का दाम बढ़ रहा है तो रियल एस्टेट बढ़िया नहीं करेगा, रेंट कलेक्ट करना पड़ेगा ना सारे भारतीयों से जिनको दिया हुआ है रेंट पे, उनसे रेंट कलेक्ट करना पड़ेगा। फार्म लैंड ठीक से उगाना पड़ेगा क्रॉप्स, ठीक है। टिम्बर लैंड कब, टिम्बर लैंड तो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड चीज होती है, उसका ग्राफ दिखा के दिखाता हूँ। देखिए टिम्बर लैंड, अगर आपको आइडिया कम है उसके बारे में, लेट मी जस्ट शो यू द ग्राफ। ओके, टिम्बर लैंड का मैं ग्राफ दिखा के समझाता हूँ, किसी को और ज्यादा आइडिया हो तो बताइएगा। आई एम शोइंग यू टिम्बर लैंड का क्या हिसाब किताब है। लुक एट दिस टिम्बर लैंड। टिम्बर लैंड में क्या होता है ना कि जैसे बहुत बहुत बड़ा टिम्बर लैंड है, ओके, लेट मी शो यू बाय ड्राइंग अ ग्राफ। तो ये पूरा टिम्बर लैंड है, ये पूरा। अब इस पूरे टिम्बर लैंड में इनिशियली ये सारे के सारे पार्ट्स हो गए, उसके से इतने पार्ट्स है। अब जो फर्स्ट पार्ट है ना उसका, उसमें सब पे पेड़ उग रहे हैं, ठीक है, ट्रीज आर डेवलपिंग, दे आर ग्रोइंग, ठीक है। अब आप डिसाइड करते हो आप ये वाला पार्ट हार्वेस्ट करोगे, ये वाला पार्ट, ये हार्वेस्ट कर लिया, इसका पेड़ काट लिया, उसको बेचा, अब ये फिर से उगना चालू हो गया, फिर आप सेकेंड ईयर इसका, फिर थर्ड ईयर इसका, फिर आपको लगता है लंबर का प्राइसेस गिरा हुआ है, यार अभी हमको नहीं कर रहे हैं, मत करो और बड़ा ट्री हो जाएगा, फिर चौथा, और जब तक ये लास्ट में आए तब तक ये उग चुका है। तो मतलब बहुत बढ़िया मैनेजमेंट चाहिए होता है टिम्बर लैंड के अंदर, एंड इट्स अ वेरी वेरी कैपिटल इंटेंसिव बिजनेस। नागपुर साइड में बहुत जन का है ये बिजनेस टिम्बर लैंड का, अपने रिटेल लेवल पे कमती एक्सपोज रहते हैं, अपने तो केवल कार्ट यूज करते हैं सीधा, बट इट्स अ वेरी वेरी कैपिटल इंटेंसिव एंड कॉम्प्लिकेटेड बिजनेस टिम्बर लैंड का। और फार्म लैंड को आपको तो पता ही है, जैसे फार्म लैंड दो तरह का होता है, फार्म लैंड, वन इज रो क्रॉप, the other is permanent crop। वो क्या हुआ, जैसे ये जो ग्राफ बना हुआ है, if you look at this graph, row crop, permanent crop, I'm showing you, ये जो ग्राफ है farmland, इसमें रोज वाइज है ना, रोज वाइज क्रॉप उग रहे हैं, रोज वाइज रो क्रॉप, तो सीजन वाइज कभी कोई ग्रेन उगेगा, कभी दूसरा ग्रेन, कभी तीसरा ग्रेन, डिपेंडिंग अपॉन किसका कल्टिवेशन बढ़िया है, इट रोल्स ओवर, रो क्रॉप, ठीक है। और परमानेंट क्रॉप क्या हुआ, कॉफी का, ठीक है, ऑर्किड्स का, ठीक है, जहां परमानेंटली कॉफी ही बनेगा, कोकोवा ही बनेगा, और ये क्या बोलते हैं, ये सब बनेगा, उसको बोलते हैं अपने परमानेंट क्रॉप लैंड। तो फार्म लैंड टू टाइप्स, रो क्रॉप लैंड और परमानेंट क्रॉप लैंड। ये सारा का सारा इस राइटअप में लिखा हुआ है, जो मैं राइटअप आपको दिखा रहा था, व्हेन आई वाज शोइंग यू द राइटअप, इट इज देयर इन द राइटअप, लेट मी सी, सम पीपल हैव रेज्ड देयर हैंड्स, जस्ट वन सेकेंड। यशर मर्चेंट, यस सर, यस यस सर, यासर, नहीं लगता उनको पूछना नहीं था। सुशांत, आपको कुछ पूछना है? नो सर, पहले का भूल गया, सॉरी। ओके, नो इश्यूज, चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, सो दिस इज अ डिस्कशन, क्या लिखा है किसने, अर्पित ने कुछ शेयर किया है, ITC एज अ पॉलिसी वेयर इन देयर इज एन अग्रीमेंट where they plant the trees at around rupees 50 and later after 5 years they purchase it for around 10,000, maybe they do it, that's a good kya bolte climatic investment also at the same time reaping money, bahut badhiya hai,
यश काबरा, यस कुछ बोल रहे हैं आप? यस हाय सर, एम आई ऑडिबल? या यू आर ऑडिबल सर. आई वांटेड टू नो विनियर्ड्स वेयर इन वी कैन क्लासिफाई विनियर्ड्स इन फार्मलैंड, फॉर एग्जांपल ग्रेप्स which are basic crop in a vineyard. Yeah. Yes, you can. Correct bola. आप in fact Europe के तरफ travel करेंगे या travel किया होगा तो आपको इतने सारे vineyards दिखते हैं. They're all examples of farmlands only. Correct. Okay sir. Thank you. And heavy lucrative investment. Let's see क्या होगा अब उन lucratism का अभी when the Europe which thrives on tourism and tourism is gone. So there's a great I'm going off track. एक बहुत important question चल रहा है पूरे बाजार में कि सर क्या जो stock market है निफ्टी वो फिर से 7500 या उसको ब्रीच करने वाला है क्या. मैंने मैं believe करता हूँ अपने आप को fundamental plus quantitative plus technical all the three disciplines I use and I find that there is no reason why the market will not go back to 7500 or even lower levels. It has to go, but it takes its own sweet time and it frustrates everybody. For example, आपने अभी सुना नहीं नहीं पापा buy नहीं करना है, मत buy करना, ऐसा नहीं है. Because क्या होगा, अभी बाजार ऊपर चला जाएगा तो 9800 या 10000 levels और जाके फिर वहां से रुला के नीचे जाएगा एंड कोई भी चीज स्ट्रेट लाइन नहीं होगा. इट विल टेक इट्स ओन स्वीट टाइम ओके टू गो टू दैट लेवल बिकॉज देयर आर सो मेनी डिफॉल्ट्स दैट आर गोइंग टू हैपन ग्लोबली एज वेल एज इन इंडिया. गवर्नमेंट्स आर कंसीडरिंग इट टू बी अ लिक्विडिटी प्रॉब्लम कि सर पैसा केवल एक बार नहीं है, जबकि इट्स अ सॉल्वेंसी प्रॉब्लम, इट्स नॉट अ लिक्विडिटी प्रॉब्लम. बट गिवन द मीगर रिसोर्सेज दैट इंडिया हैज, आई थिंक वॉट एवर हैज बीन डन हैज बीन ट्रेमेंडस. काश उस पर अमल हो, लेबर का जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स है काश वो हो, लैंड का रिफॉर्म्स हो, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो, ओके वो सारा का सारा चीज अगर हो पाए ना तो आई थिंक व्हाट दे हैव डन स्मार्टली यूजिंग लेस मनी वुड वर्क वेरी वेल बिकॉज इंडिया इज लुक्ड अपॉन एज अ ग्रोथ डेस्टिनेशन. ग्रोथ अगर दिखाएंगे तो पैसा यहाँ पे आएगा, ग्रोथ अगर नहीं दिखाएंगे तो पैसा यहाँ पे नहीं आएगा. ठीक है, दैट्स अ फैक्ट. सो सॉरी फॉर द डाइवर्जन बट दैट्स व्हाट आई वॉन्टेड टू टीच इन द फर्स्ट क्लास. Okay, some people might have seen that, sir, ये तो पूरा theoretical हो गया. So I would like to tell them that life is not only about numbers. Life is not only about numbers. Quantitative methods भी है, statistics भी है. But otherwise, जितने भी foreign courses होते हैं ना, और खासकर वो courses जिनका heavy demand है, उनमें subjective judgment ज़्यादा लगता है, उनमें ज़्यादा number crunching कम होती है. ठीक है, तो if you felt that नहीं, मेरे को तो कुछ number crunching करना है तो अलग बात है. पर ये बात पक्का है, आपको रटना कुछ नहीं है. जैसे इंडियन एग्जामिनेशन में रटना पड़ता है ना, वो रटने का कुछ नहीं है. बार बार डिस्कस करते करते अपने आप ही बॉडी में उतर जाता है. ठीक है, सो दैट्स व्हाट वी हैव डन. अब मैं एक बार जनरल क्वेरीज ले रहा हूँ, किसी को कुछ पूछना हो तो. आज की क्लास को एकेडमिकली और टान रहा नहीं हूँ. आई विल टेक जनरल क्वेरीज. आई थिंक वेडनेसडे को वी हैव अ क्लास ऑफ क्वांटिटेटिव मेथड्स या स्टैट्स की क्लास होगी, और फ्राइडे को क्लास होगी फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स की. नो I think we decided derivatives ki class hogi derivatives aur ek class hogi statistics ki. Correct. Statistics, derivatives and introduction to alternate investment. They are the three things which will continue. Amruta pooch rahi hai, one thing I didn't understand was why extraction rights were not classified as intellectual property. Intellectual property intangibles hue, matlab kisi ka jaise main books likh raha hu ya koi naya technology discover kar raha hu तो उसको वहां क्लासिफाई किया है. जो नेचुरल रिसोर्स का मतलब हुआ दैट विच इज प्रोवाइडेड बाय मदर नेचर, ओके मदर अर्थ. ठीक है, एंड विच हैज नॉट बीन ऑल्टर्ड, जो ऑल्टर नहीं हुआ है उसको अपने नेचुरल रिसोर्स पे डाल रहे हैं. एंड व्हाट यू हैव डेवलप्ड द एबिलिटी टू राइट अ बुक दैट इज ह्यूमन डेवलप्ड ना, दैट्स बिकॉज ऑफ ह्यूमन मैनिफेस्टेशन ऑफ द नॉलेज दैट इज ऑलरेडी देयर. सर ब्रीफली टॉक अबाउट नॉन फाइनेंशियल एसेट. सारा नॉन फाइनेंशियल तो बात कर रहे थे यार, रियल एसेट्स नॉन फाइनेंशियल ही तो है सारा. कमोडिटी और ये इंफ्रास्ट्रक्चर ये सब तो नॉन फाइनेंशियल है. फाइनेंशियल क्या हुआ, स्टॉक्स बॉन्ड्स एंड ऑल दैट. प्रतीक पूछ रहा है कैलकुलेटर. कैलकुलेटर एक ही अलाउड होता है एग्जाम में, वो है अपना टेक्सस इंस्ट्रूमेंट. टेक्सस इंस्ट्रूमेंट का कैलकुलेटर अलाउड होता है. ठीक है, जिसका अभी अवेलेबिलिटी नहीं होगा तो अपने को उसका ऐप यूज करना पड़ेगा. Can we consider sovereign gold bonds as well in the modes of exposure to commodities? Yes.
sovereign gold bonds agar buy kar rahe, it's dependent upon gold prices only. P2P lending will come under alternate investment. Or peer-to-peer lending will come under private credit. Yes, it will come under alternate investment. But apne wahan tak pahunche nahi hai. Today we have done only real assets. So peer-to-peer lending bahut popular ho raha hai. There's a platform jahan pe ek dusre ko log loan dete hain. Theek hai, that will also come under alternate investment. It's a huge emerging area. I think the audience that we have are very knowledgeable. They are very diversified. Use your diversified knowledge to look into prospectively what is going to be the future of the finance industry. AI. It is going to be the future. इनी सब जगह में ज़्यादा पैसा जाने वाला है, खासकर इंडिया जैसी कंट्री में जहाँ पे उस तरह का ग्रोथ हो रहा है, ठीक है? तो यहाँ पे तो इंफ्रास्ट्रक्चर हुआ ही क्या है, अब तो होगा ना, ठीक है? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का इंडिया में क्या बात करें, ठीक है? तभी तो कोई बुक लिखता नहीं, उसको पता है मैंने एक बार लिख दिया तो सबका है, ठीक है? दैट्स द वे इट इज. क्लासेस जो है टेंटेटिवली कब फिनिश होगी, सूरज पूछ रहे हैं. क्लासेस विल गेट ओवर by December end. December end में finish होगी, आपका March में exam है. Whether REITs and InvITs would be classified under AI? Yes, they are. They are classified under AI. Although traditional investment बोलते नहीं, वो हमारी category में है, but दोनों में fight चलता रहता है, ठीक है? REITs and InvITs, okay, they are classified under AI. So I was saying December तक classes end होगी, और Google Classroom में आपको रोज के class notes, audio जो मैंने लिखा है board पे, वो pre-prepared notes, ठीक है, question answers, slides, summary, वो सारा का सारा Google Classroom maintained रहेगा, जो मिलते जाएगा, ठीक है ना? Okay, आज मैंने तानिश सर को मौका ही नहीं दिया बोलने का, ठीक है? No issues, वो next day ज़्यादा contribute करेंगे. Would you be helping out with the registration? Registration directly credit card वगैरह से pay करके आपको करना पड़ेगा. We used to be in a position to help out in which आप check देंगे हमको और हम लोग आपके बदले payment कर देंगे, but उसका mechanism check नहीं किया. We'll revert back to you. ठीक है on that. Sir, PE cannot be classified as QII. नहीं यार, QII तो अलग चीज हो गया. Public issue में जो qualified institutional investors होते हैं, तो PE अलग हो गया, QII अलग हो गया. ओके चलिए, सो आई एंड द क्लास टुडे. वेडनेसडे फिर से मिलते हैं एट 3 PM फॉर दोज ऑफ यू हु फेल्ट दैट देयर इज अ फ्यूचर इन अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट एंड वांट टू कंटिन्यू. ठीक है, वेडनेसडे इज आल्सो ओपन क्लास, नो रजिस्ट्रेशन रिक्वायर्ड, इट्स अ सेपरेट टॉपिक. आई थिंक द टॉपिक ऑन वेडनेसडे विल बी क्वांटिटेटिव मेथड्स. ओके, क्वांटिटेटिव मेथड्स विल डू ऑन वेडनेसडे. ठीक है चलिए, या इकोनॉमिक्स में कोई याद ही नहीं आ रहा क्या प्लान किया गया था, मैं इन्फॉर्म कर दूंगा. क्या क्वांटिटेटिव फाउंडेशन? किसका? क्वांटिटेटिव फाउंडेशन है नेक्स्ट क्लास. क्वांटिटेटिव है, तानिश को याद है, क्वांटिटेटिव फाउंडेशन से. तो क्यूएम वाला टॉपिक होगा. थैंक यू. सो आई एम एंडिंग द सेशन. बाय बाय, सी यू वेडनेसडे. बाय.